Okay. خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في اخر سوره بني اسرائيل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وقال تبارك وتعالى في آخر سورة الكهف قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا ايها الناس وحدوا الله فان التوحيد راس الطاعات واتقوا الله فان التقوى ملاك الحسنات او كما قال صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين محترم صدر مجلس معزز عہدیداران و کارکنان فاران کلب اور محترم اور معزز حاضرین میری آج کی گفتگو کا عنوان آپ کے علم میں ہے اور محترم چھاپڑا صاحب نے میرے لیے کام آسان کر دیا ہے کہ اس موضوع کا ابتدائی تعارف آپ سے کرا دیا میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بات کسی باشعور مسلمان سے مخفی نہیں ہے کہ ہمارے دین کی کل حقیقت کو اگر ایک لفظ میں سمو کر پیش کرنے کی کوشش کی جائے تو وہ ایک لفظ توحید ہے اسلام دین توحید ہے البتہ توحید کی ہماگیریت توحید کے انسان کے علم و فکر نقطہ نظر اس کے ویلیو سٹرکچر اس کی عملی جد و جہد اس سب پر حاوی ہونے کا تصور کچھ عرصے سے ہمارے ہاں بہت کم ہو گیا ہے اور عام طور پر تصور یہ ہے کہ توحید کا تعلق عقیدے سے ہے میں در حقیقت اسی زمن میں آج کچھ گزارشات وہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جو میری نگاہ میں اس وقت عام مسلمانوں کے ذہنوں سے اوجھل ہو چکی ہیں اور وہ یہ کہ توحید کے عملی تقاضے کیا ہیں دیکھیے میں سب سے پہلے یہ چاہوں گا کہ آپ ذہن میں ایک نقشہ بنا لیں جس طرح عام طور پر تعلیم و تدریس کے ضمن میں ہوتا ہے کہ توحید اب اس کو دو حصوں میں تقسیم کیجئے ایک ہے علمی و نظری توحید فکری توحید یا اگر عام مذہبی اصطلاح استعمال کریں گے تو عقیدے کی توحید اور یہی اصطلاح استعمال کی ہے امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے توحید فی العقیدہ اور دوسری توحید ہے عملی توحید انسان کے رویے میں جو توحید کے نتائج مترتب ہونے چاہیے
یہ ہے دوسری قسم توحید کی. پھر اس توحید فی العقیدہ کی طرح امام ابن تیمیہ نے رحمت اللہ علیہ اس کے لیے ایک اصطلاح وضع کی ہے توحید فی الطلب. یہ میں بعد میں عرض کروں گا کہ یہ اصطلاح انہوں نے کہاں سے اخذ کی اور اس کا اس عمل کے ساتھ کیا کتنا گہرا اور کتنا منطقی ربط ہے. اب ان دو کو بھی مزید سب ڈیوائیڈ کیجئے اپنے ذہن میں. توحید فی العقیدہ کے بھی دو حصے ہیں، ایک توحید ذات، اللہ کی ذات کے بارے میں یہ جاننا کہ وہ تنہا ہے، نہ کوئی اس کا کفو ہے، نہ اس کے کوئی والدین ہیں، نہ اس کی کوئی اولاد ہے، نہ اس کا کوئی ہم پلہ ہے. یہ ہے توحید ذاتی، توحید فی الذات. اس کے لیے جامع ترین قرآن مجید میں مقام سورہ اخلاص ہے. یہی وجہ ہے کہ اس سورہ مبارکہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی سورتوں کی سردار بھی قرار دیا ہے اور پورے قرآن کے سلس کے مساوی قرار دیا ہے. ایک تہائی قرآن کے برابر ہے صرف یہ ایک سورہ مبارکہ، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یہ سورہ مبارکہ توحید ذاتی پر نہایت جامع. اس کا دوسرا حصہ ہے توحید صفاتی. اللہ تعالیٰ اپنی صفات میں بھی یکتا ہے، اس کی کسی صفت میں کوئی دوسرا اس کے مشابہ نہیں، اس کے برابر نہیں، اس کا شریک نہیں. علم ہے تو اس کا علم ما کانا و ما یکون پر ایک لمحے میں حاوی ہے، ہر آن. جیسے اس کی ذات بے نہایت ہے، مطلق ہے، اسی طرح اس کی جملہ صفات بے نہایت اور مطلق ہے. جس طرح اس کی ذات ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہنے والی ہے، اسی طرح اس کی صفات بھی ازلی ہیں اور ابدی ہیں، حادث نہیں ہیں. جس طرح اس کی ذات خود بخود ہے، کسی اور کے وجود میں لانے سے وجود میں نہیں آئی، اسی طرح اس کی صفات بھی ذاتی ہے، کسی اور کی عطا کردہ نہیں. یہ ہے توحید صفات. اور یہ بڑا ایک علمی سا مسئلہ ہے، اس میں انسان اگر چوکس نہ رہے تو اس کے پھسل جانے کا ہر لمحہ امکان رہتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ صفات کے لیے ہم جو الفاظ استعمال کرتے ہیں وہ مشترک ہیں، اللہ کے لیے بھی اور مخلوقات کے لیے بھی. اللہ بھی موجود، ہم بھی موجود. اب وجود جو ہے ایک وصف مشترک ہو گیا اللہ اور اس کائنات کے مابین. لیکن جب اللہ کے لیے لفظ وجود استعمال ہوگا تو اس کا مفہوم بالکل مختلف ہے اس مفہوم سے کہ جس مفہوم میں یہ لفظ وجود مخلوقات میں سے کسی کے لیے مستعمل ہوگا. اللہ بھی عالم اور علیم ہے، اور انسان بھی عالم بھی ہوتے ہیں بلکہ علامہ بھی ہوتے ہیں، لیکن صفت علم کا اطلاق جب اللہ پر کیا جائے گا اس کا مفہوم بالکل کچھ اور ہوگا. اور جب کسی انسان کو عالم یا علامہ کہا جائے گا تو اس کا مفہوم بالکل مختلف ہوگا. لفظ مشترک ہے لیکن مفہوم اور معنی میں زمین و آسمان کا فرق ہے. اس اشتراک لفظی کی وجہ سے بالعموم مغالطہ ہوتا ہے. بہرحال اس وقت میں چونکہ اصلاً توحید فی العقیدہ سے بحث نہیں کر رہا ہوں، آج کی میری گفتگو وہ دوسری قسم کی توحید سے متعلق ہے، لہذا میں اس میں زیادہ تفصیل میں نہیں جا رہا، لیکن صرف ایک بات ضرور نوٹ کر لیجئے کہ جس طرح توحید ذاتی پر سورہ اخلاص قرآن مجید کا ذروہ سنام ہے، اس کا نقطہ عروج ہے، اس کا کلائمیکس ہے، اسی طرح توحید صفاتی پر آیت الکرسی اسی مقام اور مرتبے کی حامل ہے. اس میں اللہ تعالیٰ کی صفات الحی القیوم، اللہ تعالیٰ کے علم کی شان، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، مخلوقات کسے باشد کوئی بھی ہو
मलाइका हो, अंबिया हो, रसूल हो, औलिया अल्लाह हो, कोई भी हो, वला युहीतुन बिशैइ मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा वसिअ कुर्सियुहु समावाति वल अर्ज। अब ये जो मुख्तलिफ पहलू इस आयत मुबारका में आए हैं, आप नोट करेंगे कि जिस तरीके से कि उस तौहीद ज़ाती पर सूरह इखलास नहायत जामे मकाम है, बल्कि मैंने अर्ज किया और ये हदीस में मुस्तमल अल्फाज हैं, ज़रवतुस सलाम, यानी ये कि जिसे आप अंग्रेजी में क्लाइमेक्स से ताबीर करते हैं, चोटी। तो तौहीद फिज़ात पर सूरह इखलास कुरान मजीद का क्लाइमेक्स है और तौहीद सिफाती पर आयतुल कुर्सी। यही वजह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आया मुबारक को तमाम आयात कुरानिया की सरदार करा दिया। इसी तरीके से अब तौहीद अमली के भी दो हिस्से कीजिए, एक है तौहीद के अमली तकाजे इनफिरादी सतह पर, मुझसे तकाजा क्या है एक फर्द की हैसियत से, और दूसरा है तौहीद के अमली तकाजे इज्तिमाई सतह पर, निजाम इज्तिमाई में क्या तकाजा है कि जो पूरा कर दिया जाए तो उस माशरे को या उस रियासत को एक मुवहिद रियासत या मुवहिद माशरा करार दिया जा सकता है। मैं यहां यह अर्ज करता चलूं कि जैसा कि मैं पहले अर्ज कर चुका हूं, कुछ अरसे से हमारे यहां इस तौहीद अमली पर से तवज्जो कम होती चली गई। इसके बड़े गहरे असबाब हैं, वक्त हुआ तो मैं उनकी तरफ इशारा करूंगा, लेकिन इस वक्त सिर्फ इसको एक वाक्य की हैसियत से सामने रखिए। कई सदियों से हमारे यहां सारी बहसो नज़ा जो हो रही है वो तौहीद इल्मी से मुताल्लिक है, अकीदे की तौहीद, इसी पर गुफ्तगू है, इसी पर बहसो नज़ा है, इसी पर मुनाजरे हैं, इसी पर तसानीफ है, उलमा के आपस में जो भी कीलो काल के सिलसिले हैं वो भी इसी से वाबस्ता हैं। इसका एक नतीजा ये निकला है जिसको अल्लामा इकबाल ने बहुत खूबसूरती से ताबीर किया है कि जिंदा कुव्वत थी जमाने में ये तौहीद, कभी जब तौहीद का ये जामे तसव्वुर था कि ये सिर्फ एक अकीदा नहीं है, सिर्फ डॉगमा नहीं है, सिर्फ एक माबादु तबीयाती तसव्वुर नहीं है, बल्कि ये इंसानी जिंदगी पर असरअंदाज होती है अमली एतबार से, तो ये एक अमली कुव्वत थी, जिंदा कुव्वत थी जमाने में ये तौहीद कभी, और अब क्या है, फकत एक मसले इल्मे कलाम। यह हमारी अकायद की किताबों की एक बहस बनकर रह गया मसला, और उसी में वो मुख्तलिफ पहलू जो है सिफाते ज़ात हक, हक से जुदा या ऐने ज़ात, बिल्कुल इब्तिदा में हमारे मुतकल्लमीन की बहसें इन मौजूआत पर हुई हैं और इस शरह वस्त के साथ हुई हैं, इस तफसील के साथ हुई हैं कि होते होते अब ये बात जहन में बैठ गई है कि तौहीद जो है शायद सिर्फ इंसान के अकीदे से मुताल्लिक है, इसका उसके अमल से कोई ताल्लुक नहीं। हालांकि वाकया यह है कि जब ये तौहीद इंसान के फिक्रो नजर का एक जुज बनकर उसके पूरे वजूद में सरायत करती है और फिर उसके तर्ज अमल को एक खास रुख पर मोड़ती है, इनफिरादी सतह पर भी और इज्तिमाई सतह पर भी, तो वाकया यह है कि इससे बड़ी कोई कुव्वत दुनिया में मौजूद नहीं। अब मैं जहां तक तौहीद फिल अकीदा है, जैसा कि मैंने अर्ज किया उसके बारे में आज मुझे कुछ अर्ज नहीं करना है, और वैसे भी मैं ये समझता हूं कि चूंकि ये मौजू हमारे उलमाए किराम का रहा है, उन्होंने इसका हक अदा किया हुआ है, इसमें मैं हरगिज ये नहीं समझता कि कोई भी इजाफा मैं कर सकता हूं। ये तमाम जात व सिफात की बहसें जो है बड़ी तफसील के साथ हुई, इसमें सिर्फ ये कि इंसान के अंदर तलब का होना शर्त है, वरना हमारे यहां इस मौजू पर मवाद की कमी नहीं है, और हमारे किराम ने इस मौजू पर हक अदा किया, लिहाजा मैं अब अपनी पूरी गुफ्तगू को महदूद कर रहा हूं तौहीद अमली से मुताल्लिक। जैसा कि मैंने अर्ज किया उसको भी मुझे दो लेवल्स पर डिस्कस करना है, एक इनफिरादी और एक इज्तिमाई। इनफिरादी सतह पर तौहीद का अमली तकाजा क्या है, सिर्फ अल्लाह का बंदा बन जाना, मान लिया कि वही इलाह है, ला इलाह इल्लल्लाह जबान से कह दिया, खिरद ने कह भी दिया ला इलाह तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। जब ये ला इलाह
इंसान की जबान और उसके खिरत से जरा नीचे उतर कर कल्ब में जागुजी होता है तो उसका जो नतीजा बरामद होगा वो क्या है। हमने ये जान लिया अल्लाह एक है, हमने ये जान लिया कि वो जुमला सिफात कमाल से मुत्तसिफ है, हमने ये जान लिया कि ना उसे किसी ने जना ना वो जना गया, ये सब जान लिया। लेकिन इसका अमली तकाजा क्या है कि अब हमतन उसके बंदे बन जाओ, अपनी पूरी जिंदगी उसकी बंदगी में दो। और ये बंदगी में देना, अब लफ्ज इखलास यहां नोट कीजिए, इखलास के साथ। मैंने इस मौजू पर जो चंद आयात जो मेरी इस गुफ्तगू का असल मरकज व महबर बनने वाली है, मबना और मदार, तो मैंने अपने साथियों से कहा था ये आपके सामने मौजूद है। मैं चूंकि असलन कुरान हकीमी का तालिब इल्म हूं, मुझे उन्हीं आयात के हवाले से आपसे गुफ्तगू करनी है ताकि ये आयात जब आपके सामने रहेंगी तो आपका भी उस टेक्स्ट के हवाले से गुफ्तगू के साथ एक मुस्तकिल ज़हनी राबता कायम रहेगा। इब्तदान में यर्ज कर दूं कि कुरान मजीद में यूं तो कोई भी सूरत क्या कोई भी सफा ऐसा आपको नहीं मिल सकता कि जिसमें तौहीद का जिक्र ना हो, इसी तरह कोई सूरत को जा कोई सफा ऐसा नहीं मिलेगा कि जिसमें कयामत का और आखिरत का माद का जिक्र ना हो। ये दो वो बुनियादी चीजें हैं कि जो इंसान को उस रुख पर डालने के लिए मोटिवेट करती हैं कि जिस पर इस्लाम उसको डालना चाहता है। लेकिन यह कि खास तौर पर जो मक्की सूरतें हैं उनमें ये ईमानियात जो हैं ये बड़े तफसील के साथ जेरे बहस आए। इनमें से चार सूरतों का मैं जिक्र करना चाहता हूं कि जो मेरे नजदीक तौहीद अमली पर दरवाज़ा सनाम है कुरान मजीद का। ये सूरह जुमर, फिर सूरह मोमिन, फिर सूरह हामीम सजदा, और इस मौजू पर क्लाइमेक्स जो है वो सूरह शूरा है। मैंने यहां चंद आयात तो सूरह जुमर की आप हजरात के लिए ये मतबूआ शक्ल में फराहम की है और चंद आयात सूरह शूरा की। अब जरा अंदाजा कीजिए कि तौहीद का ये इंफिरादी सतह पर तकाजा किस शद्दो मत के साथ सामने आ रहा है। सूरह जुमर की आयात पढ़िए, तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। इस कुरान का इस किताब का नुज़ूल है, इसकी तंजील है उस हस्ती की तरफ से, उस अल्लाह की जानिब से जो अल अज़ीज़ है अल हकीम। इन्ना अंज़लना इलैकल किताब बिल हक। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आप पर यह किताब नाजिल फरमाई है हक के साथ। अब इसका नतीजा क्या निकलना चाहिए गौर कीजिए, फाबुदिल्लाह मुखलिसल्लहुद्दीन, पसबंदगी कीजिए अल्लाह की, इबादत कीजिए अल्लाह की। किस शान के साथ, उसके लिए अपनी इताअत को खालिस करते हुए। वो इताअत जो है दो रंगी और पचरंगी ना हो, जिंदगी के हिस्से बखरे ना हो जाएं कि जिंदगी के किसी पहलू में तो आपने अल्लाह की इताअत को तस्लीम किया और किसी पहलू में आपने उससे अलहदगी इख्तियार कर ली, किसी और को मुता मान लिया। मैं भी अर्ज करूंगा कि कौन कौन मुता बनते हैं। अगला टुकड़ा देखिए, मैं समझता हूं कि इस कदर जामे अल्फाज शायद कुरान मजीद में आपको कहीं और ना मिले। मुनफरिद मकाम है, अलालिल्लाहिद्दीनुल खालिस। आगाह हो जाओ, अल्लाह के लिए है खालिस इताअत, यानी अगर मिलावट वाली इताअत होगी वो मुंह पर दे मारी जाएगी। अल्लाह को दो रंगी और पचरंगी जिंदगी मतलूब नहीं है, सिबगत अल्लाह, पूरी जिंदगी अल्लाह के रंग बिरंगी हुई हो। अल्लाह के यहां मकबूल होगा सिर्फ दीन खालिस। मैं भी चाहता हूं कि सिर्फ इन आयात में जो एक पुरहैबत और पुरजलाल अंदाज है उसको जरा आप अप्रिशिएट करें, फिर मैं जरा इस पर बहस करूंगा तफसील से। जरा आगे चल के ये दूसरा रुकू शुरू होता है आयात 11 से और 15 तक तकरीबन। कुल, ये मैंने कल भी अर्ज किया था क्योंकि कल भी एक यहां इजलास था, मैंने अर्ज किया था कि इब्तदाई मक्की सूरतों में अक्सर व बेशतर खिताब जो है वाहिद के सीगे में है, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। ये उसलूब है कुरान का
जरा आगे चलकर फिर जमा का सीगा भी इस्तेमाल होना शुरू होता है, लेकिन या अय्युहल्लज़ीना आमनू के अल्फाज आपको मक्की कुरान में नहीं मिलेंगे। ये जो एक खास खिताब का अंदाज है और उसके लिए जो अल्फाज मुअय्यन हो गए उम्मत मुस्लिमा के लिए, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ये सिर्फ मदनी सूरतों में मिलते हैं। बहरहाल ये जहां हुजूर से खिताब है वाहिद के सीगे से, इसका मतलब ये नहीं कि मुखातब यहां सिर्फ मोहम्मद हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्कि आपकी वसातत से आपकी पूरी उम्मत, आपका हर मानने वाला, आप पर हर ईमान लाने वाला जो है इसका मुखातब है। लेकिन यहां जरा वही मैं अर्ज कर रहा हूं फिर कि उस शिकोह का, उस जलाल का अंदाजा कीजिए। قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين, तकरार देखिए इस सूरह मुबारक में, इस इखलास फी दीन की जो तकरार हो रही है। इताअत में खुलूस हो, इताअत में यकरंगी हो, इताअत जो है वो मुनकसिम ना हो जाए। ऐ मोहम्मद कह दो, मुझे तो हुक्म हुआ है कि मैं बंदगी करूं और परस्तिश करूं अल्लाह की, अपनी कुल इताअत को उसके लिए खालिस करते हुए। वउमिरतु लिअन अकून अव्वलल मुस्लिमीन, बात अगर वाज़े नहीं थी तो अब और खोल दिया, और मुझे हुक्म हुआ है कि मैं बनूं सबसे पहला फरमाबरदार। कुल, कह दो, इन्नी अखाफ इन असैतु रब्बी अज़ाब यौमिन अज़ीम, खुद मुझे भी अंदेशा है कि अगर मैंने अपने रब की नाफरमानी की तो एक बड़े दिन का अजाब मुझे पकड़ेगा, मैं भी मुस्तस्ना नहीं हूं। जो तकाजा तुमसे किया जा रहा है वही तकाजा मुझसे। قُلِلَّهَ أَعْبُدُ مُخْلِصًا لَهُ دِينِي, फिर कह दो ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो सिर्फ अल्लाह ही की बंदगी और परस्तिश करता हूं उसके लिए अपनी इताअत को खालिस करते हुए। فَاعْبُدُوا مَا شِئْتُم مِّن دُونِهِ, तो पूजो और बंदगी करो जिसकी चाहो उसके सिवा। قُلْ إِنَّ الْخَاسِرِينَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ يَوْمَ أَهْلِهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, कह दीजिए कि असल खिसारे और घाटे में वो लोग होंगे जो अपने आप को और अपने अहल व अयाल को कयामत के दिन खिसारे में उतरा करें। अब ये है वो जलाल और शिकोह, अल्लाह की बंदगी, अल्लाह की परस्तिश, उसके लिए इताअत को खालिस करते। तीसरी मर्तबा देखिए सूरह ज़ुमर के फिर आखिरी हिस्से में फिर मजमून आ रहा है, और ये मैं समझता हूं कि इस मौजू पर जलाल का अंदाज जो है वो यहां मैं समझता हूं कि कुरान मजीद में ये मकाम उस जलाली रंग के एतबार से मुनफरिद है, बल्कि फिर मैं वही लफ्ज इस्तेमाल करूंगा कि नुक्ते उरूज है। قُلْ أَفَغَيْرَ اللَّهِ تَأْمُرُونِّي أَعْبُدُ أَيُّهَا الْجَاهِلُونَ, ए नबी इनसे कह दीजिए कि जाहिलो, ये जाहिल के लफ्ज को समझ लीजिए आमतौर पर उर्दू में मुस्तमल है अनपढ़ के लिए, अरबी में जाहिल के मानी अनपढ़ नहीं है। जाहिल के मानी है जज्बात व ख्वाहिशात का बंदा, मुश्तइल मिजाज इंसान जो ख्वाहिशात और शहवात और जज्बात के हाथ में अपनी लगाम दिए हुए। एक वो है कि जो अक्ल से रास्ता देखता है, जो अपनी खिरत से, अपने अक्ल से काम लेता है, कौमी याकिलून, और एक वो लोग हैं कि जो अक्ल को बालाए ताक रखकर सिर्फ जज्बात और ख्वाहिशात की पैरवी करते, वो जाहिल। तो ऐ हिरसो हवा के बंदो, ऐ ख्वाहिशात के गुलामों, क्या तुम मुझसे भी ये तवक्को रखते हो, मुझे भी मशवरा दे रहे हो कि अल्लाह के सिवा किसी और की बंदगी करूं। वलकद उहिया इलैका व इलल लजीन मिन क़ब्लिक लइन अशरकता लयहबतन अमलुक व लतकूनन मिनल खासिरीन, और ए नबी सुन लीजिए कान खोल कर, ये बात आपके जानिब भी वही की जा चुकी है और आपसे जो पहले अंबिया और रसूल आए उन सब के जानिब भी वही की जा चुकी है कि अगर बिल फर्ज आपने भी शिर्क किया तो आप भी लाजिमन खिसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। लइन अशरकता लयहबतन अमलुका व लतकूनन मिनल खासिरीन, और आपके तमाम आमाल हब्त हो जाएंगे और आप यकीनन खिसारा पाने वालों में से होकर रहेंगे। वलिल्लाह फाबुद, बस एक ही अल्लाह की बंदगी करो। वकुम मिनश्शाकिरीन, और उसके शुक्रगुजार बंदों में से बन जाओ। अब ये आयात है एक सूरत की, सूरह ज़ुमर की,
जिन हजरात को भी कुरान मजीद से कोई मुलासमत है, उनका कुछ इस्तेहजार है, वो इस बात को महसूस करेंगे कि इस पहलू से अल्लाह की इबादत इखलास फिद्दीन के साथ, ये जामे तरीन मकाम है कुरान हकीम का। अब जरा इसका तज्जिया कीजिए, इबादत कहते किसे? हमारे इस दौरे जवाल में और दौरे इन्हितात में इबादत का तसव्वुर भी न सिर्फ महदूद हुआ है बल्कि मस्ख हो गया। एक है किसी चीज का महदूद हो जाना, एक है उसका बुनियादी तौर पर मस्ख हो जाना। मेरे नजदीक कॉन्सेप्ट जो है इबादत का, वो सिर्फ महदूद नहीं हुआ, मस्ख हुआ है, परवर्टेड कॉन्सेप्ट के बस चंद रिचुअल्स हैं, नमाज रोजा है, जिनका इंसानी जिंदगी के साथ कोई ताल्लुक नहीं रहा। वो एक अलहदा से एक अपेंडिक्स है, एक जमीमा है, इसके सिवा उसकी कोई हकीकत नहीं। रह गई रस्म अजा रूह बिलाली न रही, और फलसफा रह गया तलकीन गजाली न रही। हज की एक रस्म है जो हो रही है, 30-30 लाख अफराद हज करते हैं, लेकिन यह कि उसका कोई असर दुनिया में महसूस नहीं होता। दुनिया में क्या महसूस होगा, खुद मुसलमान माशरे में कोई असर महसूस नहीं होता। जिस मुल्क से 1-1 लाख की तादाद में हाजी जाते और आते हैं, कल भी मैंने अर्ज किया था कि 1% ही अगर इंसान के अखलाक किरदार और तकवा में बहसियत मजमूई इजाफा हो जाए हर साल 1 लाख अफराद के हज से, तो ये 40 साल में हमारे यहां ये अखलाक और तकवा जो है ये कहां से कहां पहुंच गए होते। लेकिन मालूम होता है कि जिंदगी के साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं। ये एक अलहदा से जमीमा है, अपेंडिक्स है, इसका हमारे फिक्र से, हमारे नुक्ते नजर से, हमारे वैल्यू स्ट्रक्चर से, हमारे जिंदगी में रवैये से कोई ताल्लुक। तो ये तसव्वुर तो दर हकीकत परवर्टेड तसव्वुर है। ये इबादत हैं, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन हकीकत में इबादत नाम है पूरी जिंदगी में अल्लाह की बंदगी, और उसके लिए ये इबादत तैयार करती हैं। अकीम सलात अल जिक्री, नमाज को कायम करो मेरी याद के लिए, भूल ना जाओ। कल ही मैं सुना चुका हूं यहां हफीज जालंधरी का शेर, बड़ा प्यारा शेर है, मुझे बहुत पसंद है, कि सरकशी ने कर दिए धुंधले नकूशे बंदगी, आओ सजदे में गिरें लोहे जबीं ताजा करें। ये सरकशी, ये तमर्रुद जो है, इसने हमारे अंदर से वो अब्दियत का नक्श जो है कुछ उसकी वजह से धुंधला गया है। सजदे में गिरो ताकि वो नक्श फिर ताजा हो। तो नमाज इसलिए, रोजा इसलिए है ताकि तुम अपने जो आपके एनिमल इंस्टिंक्ट्स हैं उन पर काबू याफ्ता हो सके। ये ना हो कि अंदर से भूख का तकाजा उभरे और आप इतने बेताब हो जाएं कि हलाल और हराम की तमीज ना रहे, अंदर से आपकी शहवत जो है अंगड़ाई ले और आप अंधे हो जाएं कि आपको कुछ ना नजर आए कि इसके लिए हराम रास्ता कौन सा और हराम रास्ता हलाल रास्ता कौन सा। इसके लिए एक मश्क है, कुतिब अलैकुम अस्सियाम कमा कुतिब अललज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। और अगर ऐन हालत सौम में झूठ बोला जा रहा हो, ऐन हालत सौम में बेईमानी की जा रही हो, ऐन हालत सौम में रिश्वत दी या ली जा रही हो, तो इसको हुजूर ने फरमा दिया है आपने कोई चीज छुपा कर नहीं रखी कि कम मिन साइमिन लैसा लहू मिन सौम ही लज्जूर, कि कितने ही रोजेदार ऐसे हैं कि उन्हें अपने रोजों से सिवाय भूख और प्यास के और कुछ हासिल नहीं। मन लम यदा कौल ज़ूर वल अमल बिही फलैसा लिल्लाह हाजतुन यदा तआमहू व शराबहू। जो शख्स झूठ बोलना और झूठ पर अमल करना तर्क नहीं करता, तो अल्लाह को तो कोई एहतियाज नहीं है कि वो अपना खाना पीना तर्क कर दे। ये रोजा नहीं है, फाका है। ज़कात इसलिए है कि माल की मोहब्बत को दिल में से खुरच दे। ये सारी चीजें दर हकीकत उस बड़ी इबादत के लिए तैयार करने वाली। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि बहुत से मुफक्किरीन, मुसन्निफीन, दानिश्वर, बहुत से दायान इल्लाह, उनकी कोशिशों के जरिए से यह तस्वूर आम हो चुका है। अब हमारे बिल्कुल अवाम उन्नास में, जो हलाम में, तो शायद यह बात हो कि वो सिर्फ रिचुअलिस्टिक कॉन्सेप्ट जो है वो अभी चला आ रहा हो, लेकिन पढ़े लिखो लोगों की एक बड़ी तादाद जो है अब इस हकीकत से तो आशना हो चुकी है कि इबादत का मफहूम है पूरी जिंदगी में अल्लाह की बंदगी। जिंदगी आमद बराए बंदगी, जिंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी। लेकिन मैं ये समझता हूं इस फहरिस्त में यकीनन मेरे नजदीक इस दौर में जो बड़ी बड़े मशाहिर जिनके नाम आएंगे उनमें अल्लामा इकबाल का नाम सर फहरिस्त है,
इसलिए कि उनका दायरा जो है वो बहुत फैला है, बहुत वसी हुआ है असर और नफूस का। फिर इसी में आपको मौलाना मौदूदी का नाम मिलेगा जिन्होंने इस तसव्वुर को वाज़े किया है। ये तसव्वुर जो है और भी बहुत से अहले कलम हजरात हैं कि जिन्होंने अब आम कर दिया है। हमारे यहां अब ये तसव्वुर जो है कोई अजनबी तसव्वुर नहीं है कि लोग अब जानते हैं कम से कम चाहे उस पर अमल पैरा न हो कि इबादत का मफहूम पूरी जिंदगी में अल्लाह की बंदगी। लेकिन एक चीज की इसमें कुछ कमी का ताहाल एहसास है और वो एहसास ये है कि बंदगी का तसव्वुर तो वाज़े हो गया लेकिन इसका एक दूसरा एलिमेंट है वो परस्तिश का एलिमेंट है। एक इताअत का एलिमेंट है, दूसरा मोहब्बत का एलिमेंट है। जब तक कि ये इताअत अल्लाह ताला की मोहब्बत खुदाबंदी के जज्बे से सरशार होकर ना की जा रही हो इबादत का पता नहीं होगा। मुजर्रद इताअत तो हम अंग्रेज की भी कर रहे थे लेकिन उसकी इबादत नहीं कर रहे थे, वो मजबूरी की इताअत थी। इताअत मदीने के मुनाफिकीन भी करते थे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और अल्लाह के अहकाम की, लेकिन ये मजबूरी की इताअत थी। अल्लाह की इबादत के ये दो अज्ज़ा हैं और अल्लाह ताला रहमत नाज़िल फरमाए इमाम इब्ने तैमिया और हाफिज इब्ने कय्यम रहमहुमुल्लाह पर कि उन्होंने खूब इसको वाज़े कर दिया है। हमारे यहाँ उनसे पहले जो जमहूर अइम्मा लुगत हैं उन्होंने इबादत का मफहूम बयान किया था अल इबादतो अत्तज़ल्लुल। इबादत नाम है किसी के सामने बिछ जाने का, आजजी इख्तियार करने का, किसी के सामने झुक जाने का। अब मेरे नजदीक इसमें बेहतरीन लफ्ज वही है जो मैंने पहले इस्तेमाल किया, बिछ जाना। यह तज़ल्लुल का सही तरीन मफहूम अदा करता है अल इबादत व तज़ल्लुल। ये तो गोया के इस लफ्ज के अंदर हमेशा से यह मफहूम मौजूद था लेकिन इमाम इब्न तैमिया और हाफिज इब्न कय्यम ने ये दो अज्ज़ा अलहदा अलहदा करके बयान किए। अल इबादतु तजमाउ असलैन, ये इबारत है हाफिज इब्न कय्यम की जो शागिर्द रशीद है इमाम इब्न तैमिया के रहमहुल्लाह। अल इबादतु तजमाउ असलैन गायतल हुब्ब मा गायतिल ज़ुल्ल वल खुज़ू, हद दर्जे की अल्लाह की मोहब्बत और उसके तहत हद दर्जे में अल्लाह के सामने बिछ जाना, झुक जाना। यही वजह है कि मैं दो अल्फाज फारसी के इस्तेमाल किया करता हूं लफ्ज इबादत के मफहूम को अदा करने के लिए। महज बंदगी काफी नहीं है। अगरचे शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने ये उस आया मुबारका की असल में तर्जुमानी की है कि वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि जिंदगी आमद बराए बंदगी, जिंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी। लेकिन यह कि महज बंदगी से इबादत का हक अदा नहीं होगा जब तक एक लफ्ज परस्तिश उसमें शामिल ना किया जाए। परस्तिश आपको मालूम है कि उसमें असल शय मोहब्बत होती है, परिश्तार, कौम परस्त, वतन परस्त, जर परस्त। इस परस्तिश में असल शय है मोहब्बत, किसी चीज के साथ दिली लगाओ। जब ये दोनों चीजें यकजा हो जाएंगी जैसा कि मैंने अभी आपको अल्फाज सुनाए गायतल हुब्ब मा गायत ज़ुल्ल वल खुज़ू, हद दर्जे की मोहब्बत अल्लाह की और हद दर्जे का उसके सामने बिछ जाना, दो कैफियतें जमा हो जाएंगी तो अल्लाह ताला की इबादत का हक अदा होगा। अब वो नोट कीजिए इन दोनों को, बल्कि इनमें एक जो रेशियो प्रोपोर्शन है उसको भी एक मिसाल से समझ लीजिए। जैसे मेरा ये जिस्म है, नजर ये आ रहा है लेकिन इसका सारा वजूद उस रूह से है या जान से है, यूं कह लीजिए। मैं रूह की बहस में इस वक्त नहीं जाना चाहता, वो एक अलहदा शय है, लेकिन जान, लेकिन वो नजर नहीं आती। ये दोमन का जो है वजन इस जिस्म का है, उस जान का नहीं है। बिल्कुल इसी तरीके से इबादत का जसद जो है वो इताअत से बनता है। इताअत तो नजर आ जाएगी, अल्लाह का हुक्म आपने माना कि नहीं माना, अल्लाह के हुक्म से सरताबी की या ये कि उसके सामने सर झुका दिया, ये सब के सामने होगा और यही है उसका वो जसद ज़ाहिरी। अलबत्ता इसको इबादत बनाने वाली असल रूह है बातिनी, वो मोहब्बत है अल्लाह की। अगर उसकी चाशनी शामिल ना हो तो बस ये फिर एक मारे बांधे की इताअत है, इबादत नहीं। अब इन दोनों चीजों को अलहदा अलहदा समझिए। तौहीद फिल इताअत क्या है जिस पर यहां जोर दिया गया, मुखलसल लहुद्दीन, अल्लाह के लिए अपनी इताअत को खालिस करते हुए। और शिर्क फिल इताअत क्या है, इसी तरह तौहीद फिल मोहब्बत क्या है और शिर्क फिल मोहब्बत क्या है। मैं चाहता हूं कि बिल्कुल अलजबरा के कवायद के तरीके से इन चीजों को समझिए।
तौहीद फिल इताअत क्या है? अल्लाह ताला जुमला इताअतों की नफी नहीं करता। इताअत करो वालदैन की, इताअत करो असातिज़ा की, इताअत करो उलुल अम्र मिनकुम की, लेकिन मुताए मुतलक सिर्फ अल्लाह होगा। सारी इताअतें उसकी इताअत के ताबे हो गई तो तौहीद फिल इताअत। कोई एक इताअत भी उसकी इताअत से आजाद होकर उसके बराबर आकर बैठ गई या उससे बालातर हो गई तो यह शिर्क फिल इताअत। इसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं अदा फरमाया कि ला ताअत अल मखलूक फी मासियतिल खालिक, मखलूक में से किसी की इताअत नहीं की जाएगी किसी ऐसे मामले में कि जिसमें खालिक की मासियत लाजिम आ गई। उस दायरे के अंदर अंदर वालदैन का हुक्म मानो, बीवी शौहर का हुक्म माने, तालिब इल्म असातिज़ा का हुक्म माने, मुरीद मुर्शिद का हुक्म माने, आम शहरी जो भी हुक्काम है उनके हुक्म माने, लेकिन यह कि इन तमाम इताअतों पर सब पर हावी इताअत अल्लाह की इताअत हो जाए तो यह है तौहीद फिर इताअत। और कोई एक इताअत भी अगर उसके हम पल्ला हो गई, उसकी इताअत से आजाद हो गई तो यही शिर्क फिल इताअत है। और शिर्क फिल इताअत शिर्क फिल इबादत होगी, इसलिए कि इबादत का जुज़्व आज़म इताअत है। अब ये अगर आपने अलजबर का ये उसूल समझ लिया तो अब इसको अप्लाई कीजिए, बड़े बड़े प्रॉब्लम हल हो जाएंगे। सबसे पहला जो आपसे इताअत का तलबगार बनता है वो आपका अपना नफ्स है। मौलाना रूम का बड़ा प्यारा शेर है कि नफ्से माँ हम कम तरस फिरौन नीस्त, लेकिन उरा औन ईरा औन नीस्त। बड़ी अजीब और बड़ी प्यारी सनत लफ्जी है इसमें। मेरा नफ्स भी फिरौन से कम नहीं है। क्यों? कि फिरौन क्या कहता था कि ये मिस्र की हुकूमत मेरी है, अलैसली मुल्को मिस्र वहादहिल अनहारो तजरी मिन तहती, यहां मेरा हुक्म चलेगा, मैं नहीं जानता कौन अल्लाह कौन रसूल कौन मूसा कौन हारून, क्या हलाल क्या हराम, मेरा हुक्म चलेगा। उसी तरीके से मेरा ये नफ्स भी कहता है कि ये जो वजूद है इस पर मेरी मर्जी चलेगी, ये मेरी ममलकत है, मेरी सल्तनत है, मैं नहीं जानता क्या हलाल क्या हराम, क्या जायज क्या नाजायज, जो मेरा तकाजा है पूरा करो। अब अगर एक इंसान अपने नफ्स का तकाजा पूरा कर रहा है बगैर यह देखे कि जायज है या नाजायज, और किसी ऐसे तरीके से अपने नफ्स के किसी तकाजे की तस्कीन कर रहा है कि जिसको अल्लाह ने हराम करार दिया है, तो उसने अपने नफ्स को मुताए मुतलक बना लिया अल्लाह के बिलमुकाबिल, गोया के उसका नफ्स उसका इलाह बन गया। कुरान मजीद ने दो मकामात पर इसको साफ कर दिया, और अरएता मन इत्तखज़ इलाहहु हवाहु अफअंता तकूनु अलैहि वकीला। ए नबी, आपने गौर किया उस शख्स के हाल पर जिसने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना माबूद बनाया हुआ है? जरा नोट कीजिए, यहां नफ्स इलाह का आया है कि ये बैठकर हजार दाने की तस्बीह पढ़ रहा है ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, लेकिन इस बदबख्त का नफ्स अंदर जो है इलाह बना बैठा है। क्यों? मखलवत मीरवन नाकार दीगर मी कुनंद, वहां जाकर इसका नफ्स इसका माबूद होता है। मालूम यह हुआ, ए नबी, क्या आप ऐसे शख्स की जिम्मेदारी कबूल कर सकते जिसने कि अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना इलाह बना लिया है? लफ्ज इलाह ताकि कोई इश्तबा न रहे, या लफ्ज मुता आता तो शायद आप कहते कि मुता का लफ्ज इलाह का लफ्ज तो नहीं। अरायता मन इत्तखज़ा इलाहहु हवाहु अफअंता तकूनु अलैहि वकीला। अब ये नोट कर लीजिए, आसान नहीं है इस नफ्स के पंजे से रुस्तगारी। वो जो मैं अर्ज कर रहा था कि बड़ी प्यारी सनत लफ्जी है इस शेर में, लेकिन उरा ऑन ईरा ऑन नीस्त, ऑन कहते हैं मदद को, पंजाबी में ये लफ्ज इसी सेंस में मुस्तमल है, मदद यानी अगर लाओ लश्कर है तो ये फिरौन के पास लाओ लश्कर था, लिहाजा उसने जबान से भी कह दिया आना रब्बो को बुलाना, मैं फकीर दरवेश हूं, मेरे पास कोई लाओ लश्कर नहीं, लिहाजा मैं जबान से तो कुछ नहीं कहता लेकिन नफ्स मेरा अंदर से यही कहता। यहां से आगे चलते जाइए, जिस शय को भी आपने अल्लाह ताला की इताअत से आजाद होकर मुता मान लिया, चाहे अकीदे में नहीं माना अमल में माना, वो अमल में आपका मुताए मुतलक बना, वो अमल में आपका माबूद बना, और वो तौहीद फिल इताअत के दायरे से आप निकल। अब इसी तरीके से मोहब्बत को लीजिए, यहां भी फार्मूला वही है, मोहब्बत की नफी नहीं है,
औलाद से मोहब्बत करो, वतन से मोहब्बत करो, कबीले से मोहब्बत करो, कौम से मोहब्बत करो, बीवी से मोहब्बत करो, बीवी शौहर से मोहब्बत करे, वालदेन से मोहब्बत करो, कतई कोई हर्ज नहीं। लेकिन तमाम मोहब्बतों से बाला तर मोहब्बत अल्लाह की रहे, तब तो ये तौहीद फिल मोहब्बत है। और तौहीद फिल मोहब्बत असल रूह है, असल जान है तौहीद फिल इबादत की। इसलिए कि इबादत को मैंने दो अज्जा में तकसीम कर दिया आपके सामने, इताअत और मोहब्बत। अगर किसी एक शय की मोहब्बत भी अल्लाह की मोहब्बत के बराबर आकर इस दिल के संघासन पर बैठ गई तो यह शिर्क फिल मोहब्बत होगा। और कोई मोहब्बत इससे भी बालातर हो गई तो अब शिर्क से भी कोई बड़ा लफ्ज उसके लिए आपको वजा करना होगा। यह अगर उसूल सामने आ गया तो अब नोट कीजिए, माल की मोहब्बत। अगर इस माल की मोहब्बत में आप इतने मुब्तला हैं कि हलाल और हराम की तमीज खत्म हो गई है, तो आपका महबूब हकीकी ये माल है। जो महबूब हकीकी है वही दर हकीकत माबूद हकीकी है। आपका माबूद दौलत है। फर्क सिर्फ ये है कि हिंदू ने लक्ष्मी देवी की मूर्ति भी बना ली, उसको दंडवत करता है, उसको सजदा करता है, लेकिन जाहिर बात है कि वो लक्ष्मी देवी को पूजता है तो लक्ष्मी देवी के लिए नहीं पूजता, दौलत के लिए पूजता है। इसलिए कि वो दौलत की देवी है, उसके ख्याल में जिस पर उसकी निगाह करम हो जाएगी उसके बारे न्यारे हो जाएंगे। आपने कोई लक्ष्मी बाई या लक्ष्मी देवी तो सामने नहीं रखी, लेकिन जो नतीजा है वहां तक आप भी पहुंचे हुए हैं कि हमें छुप छुप के सीनों में बना लेती है तस्वीरें। अंदर तो वो बुत कदे आबाद हैं। दौलत की परस्तिश और दौलत की मोहब्बत अगर अल्लाह की मोहब्बत से बालातर हो गई तो आपका माबूद दौलत है। और यहां मैं आपको, जैसे वहां मैंने एक आयत पर इक्तफा की है, यहां एक हदीस काफी होगी। तैस अब्दुद्दीनार व अब्दुद्दिरहम, जरा नोट कीजिए किस कदर वाहदे अल्फाज। ये माजी का भी सीगा हो सकता है और इंशा भी इसमें हो सकती है। अरबी जबान में माजी ही में आता है दुआ या बददुआ के लिए, या तमन्ना के लिए, आरजू के लिए भी कलमा। तो तैसा बर्बाद हो गया या बर्बाद हो जाए, दोनों इसके मानी होंगे। कौन कौन फरमा रहे हैं? मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके लिए फरमा रहे हैं, अब्दुद्दीनार और अब्दुद्दिरहम के लिए। कि नाम उसका अब्दुर्रहमान है, हकीकत में अब्दुद्दीनार है, उसका माबूद पैसा है। हलाल से आए, हराम से आए, जायज से आए, नाजायज से आए, सही से आए, गलत से आए, पैसा है। तो मालूम हुआ कि असल मोहब्बत किसकी हुई? पैसे की। जो महबूब हकीकी है वही आपका माबूद असली है। हां ये मोहब्बतें हों लेकिन अल्लाह की मोहब्बत के ताबे हों तो कोई हर्ज नहीं। माल से भी मोहब्बत करो कोई हर्ज नहीं, लेकिन अल्लाह की मोहब्बत से नीचे नीचे। इसमें वो आया मुबारक का जरा नोट कर लीजिए जो सूरह तौबा में आई है, आयत नंबर 24, लर्जा देने वाली आयत। उल ए नबी इनसे कह दीजिए, इन काना अबाउकुम व अबनाउकुम व इखवानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालुन इक्तरफ्तुमूहा व तिजारतुन तख्शौना कसादहा व मसाकिनु तर्दौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही फतरब्बसू हत्ता याती अल्लाहु बिअम्रिह वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फासिकीन। ए नबी इनसे कह दीजिए, अगर तुम्हें अपने बाप, अपने बेटे, अपने भाई, अपनी बीवियां, अपने अज़्ज़ा व अक़ारिब, अपने वो माल जो तुमने बड़ी मेहनत से जमा किए हैं, अपने वो कारोबार जिनका तुम्हें अंदेशा लाहित रहता है कसाद बाजारी का, और अपने वो घर जो बड़े अरमानों से बनाए हैं और सजाए हैं, अगर ये आठ चीजें तुम्हें महबूब तर हैं अल्लाह से और उसके रसूल से और अल्लाह की राह में जिहाद से, तो जाओ दफा हो जाओ, इंतजार करो यहां तक कि अल्लाह अपना फैसला सुना दे। और अल्लाह ऐसे फासिकों को हिदायत नहीं देता। ये तो मनफी अंदाज है, और मुस्बत अंदाज में फरमा दिया गया सूरह बकरा में, वल्लज़ीना आमनू अशद्द हुब्बन लिल्लाह। ये शिर्क फिल मोहब्बत और तौहीद फिल मोहब्बत पर ये आयत जो है ये कुरान मजीद का दरवाज़ा सलाम है। وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ। इस आयत के हवाले से वो बात जरा मैं चंद मिनट आपके लूंगा कि वो लफ्ज मतलूब जो इस्तेमाल किया है इमाम इब्ने तैमिया ने वो वाज़ेह हो जाए। असल में जो शय इंसान की महबूब है वही उसका मतलूब है।
और अल्लाह ताला ने इंसान की नफ्सियात कुछ इस तौर से बनाई है कि इसमें किसी न किसी शय से मोहब्बत और किसी न किसी शय की तलब जो है वो बाकी तमाम इसके इंस्टिंक्ट्स पर गालिब आ जाती है। मसलन ये कि एक वतन परस्त इंसान है, वतनियत एक नजरिया है, सियासी तमद्दुनी है। उसका नतीजा क्या निकलता है कि वतन की मोहब्बत तमाम मोहब्बतों पर बालातर हो जाए। कौम परस्त इंसान आप किसे कहते हैं कि जिसमें कौम की मोहब्बत तमाम मोहब्बतों से बालातर हो जाए। यही वो चीज है जिसको के जैसा कि मैंने अर्ज किया कि ये जदीद चूंकि तसव्वुरात हैं, ये नेशनलिज्म का जो भूत आज पूरी दुनिया के सरों पर सवार है, हमारे उलमा उससे वाकिफ नहीं है बिलउमूम। इसको पहचानने वाला वही शख्स हो सकता था जिसने अपने बारे में कहा है कि मैं खुद इस आग में डाला गया हूं मिसले खलील, कि मैं इस आग में डाला गया हूं मिसले खलील। जदीद फिक्र, जदीद तहजीब, जदीद तमद्दुन को अंदर से जाकर जिसने देखा था वो शख्स था कि जिसने इसको पहचाना कि ये वतनियत का नजरिया जो है इस दौर में ये सबसे बड़ा शिर्क है। इसलिए कि इसमें वतन की मोहब्बत को तमाम मोहब्बतों पर बालातर किया जाता है। वतन की जय ये क्या है, वतन की अजमत का तराना है जो अब आप गाते हैं खड़े होकर, ये उसकी इबादत है जो आप सर अंजाम देते हैं। वतन के झंडे को सलामी जो दी जाती है, हकीकत में इस दौर के शिर्क के सबसे बड़े मजाहिर ये हैं। लेकिन ये कि इसको पहचाना किसने, उस मर्द कलंदर ने जो जानता था कि वतनियत गुफ्तार नबूवत में वतन और ही कुछ है। ये बात, ये जो आपने वतन का लफ्ज कहीं पढ़ लिया और ये जो आज की सियासत है इसमें वतन और ही कुछ है। इस दौर में मैं और है, जाम और है, जम और, साकी ने बिना की रविश लुत्फ सितम और, मुस्लिम ने भी तामीर किया अपना हरम और, तहजीब के आजर ने तरशवाए सनम और, इन ताजा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है जो पैरहन उसका है वो मजहब का कफन है। नजारा देरी न जमाने को दिखा दे, ए मुस्तफवी खाक में इस बुत को मिला दे। इस्लाम तेरा देश है, तू मुस्तफवी है। ये जो नजरिया है, अब मैं अर्ज कर रहा था कि इंसान की उसकी कुछ नफ्सियाती साख्त ऐसी है, इसको बहुत खूबसूरती से और बड़ी डिटेल्स में डिस्कस किया डॉक्टर रफीउद्दीन ने, आइडियोलॉजी ऑफ द फ्यूचर जो उनकी मार्कतुलारा किताब है, कि इंसान किसी न किसी शय से मोहब्बत करने पर मजबूर है और उसकी मोहब्बत में फिर वो मुशक्कतें झेलता है, कुर्बानियां देता है, फाके करता है और लज्जत महसूस करता है। यानी हमारे वेस्टर्न साइकोलॉजिस्ट जो हैं वो तो सबसे बड़ा इंस्टिंक्ट कहेंगे प्रिजर्वेशन ऑफ द सेल्फ। इंसान का सबसे बड़ा इंस्टिंक्ट जो है अपने वजूद का तहफ्फुज है। लेकिन आप गौर कीजिए कम्युनिस्ट को कि वो किस तरह अपनी जान की बाजी खेलता है अपने उस इंकलाब के लिए कि जो उसके पेशे नजर है। अंदाजा कीजिए उन जापानियों का जो बमों में बैठकर गए, उन्हें मालूम है कि मेरे तो चीथड़े उड़ जाएंगे, ये बम जब मैं किसी जहाज की चिमनी में लेकर उतरूंगा तो मेरा तो वजूद कहीं नहीं रहेगा, वो जहाज के टुकड़े तो बाद में होंगे। मालूम हुआ कि सबसे बड़ा एनिमल इंस्टिंक्ट जो है वो किसी इज्म के या किसी मोहब्बत या किसी नजरिए उसके ताबे होकर रह गया है। इंसान फाके करता है, उससे दिली बसरत हासिल होती है कि मैंने अपने नजरिए के लिए फाका किया है, मैंने अपने मकसद जिंदगी के लिए जेल काटी है, मैंने अपने मकसूद के लिए सख्तियां झेली हैं। तो ये जो है किसी न किसी शय को अपना महबूब बनाना और मतलूब बनाना, ये इंसान की फितरत है। अब जिन लोगों की रसाई तो अल्लाह तक हो गई तो वो तो महबूब हकीकी है ही है, लेकिन जिनकी रसाई वहां नहीं हुई उन्होंने किसी न किसी को तराश लिया है, उसको अपना महबूब बनाया है। मी तराशद फिक्रे मा हरदम खुदा बंदे दिगर, रुस्त अज यक बंदता उफ्ताद दर बंदे दिगर। मजबूर है इंसान कि किसी न किसी को तराश कर और अपने दिल के संघासन पर बिठाए। वो कोई नजरिया भी हो सकता है। एक तखय्युल के हुस्न मुबहम पर सारी हस्ती मिटाई जाती है। इंसान एक नजरिए के लिए भी अपना सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार होता है। यह है उसका मतलूब। कुरान मजीद में यह सूरह हज के आखिरी रुकू में आया है, ज़ौफत तालिब वल मतलूब। अल्लाह के सिवा किसी को तुमने मतलूब बनाया तो वो मतलूब भी बेचारा और आजिज, और तालिब उससे भी बढ़कर आजिज और बेचारा। जिसका मतलूब आजिज और बेचारा है, एक ही मतलूब हकीकी और वो अल्लाह है। ये है वो मतलूब का लफ्ज जिसको इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने इस्तेमाल किया। इंसान का मतलूब सिर्फ अल्लाह बन जाए। और ये बात आपने सुनी होगी, हमारे यहां सूफिया के हलके में ये आम है कि ला इलाहा इल्लल्लाह। इसका एक मफहूम है अवामी सतह पर, वो क्या है, ला माबूद इल्लल्लाह।
और इसका एक मफहूम है जो इससे जरा ऊंचा उठता है इंसान शऊर के एतबार से, उसका लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस अगर बुलंद होगा तो इसी ला इलाहा इल्लल्लाह का मफहूम जो मुनकशिफ होगा वो क्या होगा, ला मकसूदा इल्लल्लाह, ला मतलूबा इल्लल्लाह, ला महबूबा इल्लल्लाह। यहां तक पहुंचे तो अब आपकी वो तौहीद अमली पूरी हुई कि आपका मकसूद अल्लाह हो, आपका मतलूब अल्लाह हो, आपका महबूब अल्लाह हो, और पहले मैंने अर्ज किया आपका मुताए मुतलक अल्लाह हो, सारी इताअतें उसकी इताअत के ताबे हो जाएं। ये एक सजदा जिसे तू गरा समझता है, हजार सजदों से देता है आदमी को निजात, लेकिन आसान काम नहीं है, बहुत कठिन काम है। इसके लिए यह है कि इंसान को अपने नफ्स के पंजे से रिहाई हासिल करना ही आसान नहीं। वो फारसी जबान की जब हमारी इब्तदाई तालीम हुआ करती थी तो तख्ती पर लिख के उस्ताद देते थे, करीमा बेबख्शाए बरहाले मा के हस्तम असीरे कमंदे हवा, ए करीम मेरे हाल पर रहम फरमा कि मैं तो अपनी ख्वाहिशात के फंदों में फंसा हुआ हूं, कि हस्तम असीरे कमंदे हवा, इस कमंदे हवा और हवस की असीरी से अपने आप को निकालना आसान नहीं। लेकिन बहरहाल मैं इनफरादी सतह पर तौहीद के अमली तकाजे के ज़िम्न में इस पर इक्तफा कर रहा हूं, अल्लाह का बंदा बनना हमतन उसी का बंदा, पूरी जिंदगी उसी की इताअत में, यानी तमाम इताअतें उसकी इताअत के ताबे, तमाम मोहब्बतें उसकी मोहब्बत के ताबे, तमाम जितने भी अंदर से तकाजे और तलबे उभरती हैं वो तमाम अल्लाह की तलब के तहत हो जाए। वमिन अन्नास मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। जो हकीकतन मोमिन है, जो वाकईतन ईमान का रमज आशना हो गया है, वो सबसे ज्यादा मोहब्बत करता है अल्लाह के साथ। ये अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, ये इबादत का वो बातिनी रूह वाला पहलू है। अब जरा आइए सूरह ज़ुमर से आगे चलिए। सूरह मोमिन की मैं सिर्फ एक आयत का हवाला दूंगा, वो यहां पर तबाशुदा नहीं है क्योंकि वो मेरी गुफ्तगू में इस वक्त असल फोकस में वो पॉइंट नहीं है, लेकिन यह कि इसको ज़िमनन नोट कर लीजिए, क्योंकि हदीस में आता है कि अद्दुआ मुखुल इबादा, अद्दुआ हुवल इबादा, दुआ जो है वो इबादत का असल जौहर है, बल्कि इससे भी आगे बढ़कर दुआ ही असल इबादत है, जिसको आप पुकारते हैं वही आपका माबूद है, जिसको आपने मुश्किल कुशा समझा है वही आपका माबूद है, जिसको हाजत रवा माना है वही आपका माबूद है, यह है वो दुआ का पहलू। इस दुआ के ज़िम्न में अगरचे कुरान मजीद में दूसरे मकामात पर ला तदउ मा अल्लाह अहदा, देखो अल्लाह के सिवा किसी और को मत पुकारना, अल्लाह के साथ किसी और को शामिल ना कर लेना, यह शिर्क फी दुआ है। लेकिन मजमून की मुनासबत देखिए कि सूरह मोमिन के जो सूरह ज़ुमर के मुत्तसिलन बाद आती है उसमें एक तो वो आया है मुबारका दुआ के मौजू पर, वो अहम तरीन आयत है कुरान मजीद की और जुमों के खुतबों में आपने बारहा सुनी होगी, قال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين। तुम्हारे रब ने यह फरमाया है पुकारो मुझे, मांगो मुझसे, मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा, और चूंकि दुआ ही इबादत है लिहाजा फरमाया वो लोग जो बरबिनाए इस्तिकबार मेरी इबादत और मुझसे मांगने से इबा करते हैं उन्हें जलील खार होकर जहन्नम का ईंधन बनना पड़ेगा। तो अल्लाह को पुकारो, अल्लाह से मांगो। लेकिन यह कि इस सूरह ज़ुमर के साथ जो इसका रब तो ताल्लुक है वो वाजे होता है आयात नंबर 65 और 66 में। यह आयत नंबर 60 थी जो अभी मैंने आपको सुनाई। आयत नंबर 65 है हुवल हय्यु ला इलाहा इल्लाहु फद्रूहु मुखलिसीन लहुद्दीन। देखिए वही लफ्ज़ आ गया, वो अल्लाह है वो जिंदा जावेद हस्ती के जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, बस पुकारो उसे उसके लिए अपनी इताअत को खालिस करते हो। अगर दुआएं करते रहो और इखलास फिल इताअत नहीं है, दुआएं तुम्हारे मुंह पर दे मारी जाएंगी। ये दुआ कोई मैकेनिकल प्रोसेस नहीं है। ये जो आज बहुत से लोग सवाल करते हैं क्या वजह है हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, पहले लोगों की दुआएं कबूल होती थी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी वजाहत कर दी है। आपने नक्शा खींचा है कि एक शख्स है जो बहुत दूर से सफर करके हरमैन पहुंचा हुआ है,
मुल्तजिम से चिमटा हुआ है, या जबल नूर पर ढींगा मुष्टि करके ऊपर पहुंचा हुआ है सबसे ऊपर पहलवान किस्म का आदमी, और उसने हाथ उठाए हुए हैं पुकार रहा है अल्लाह को, रजुलन अशहसा अकबरा युतील सफरा, बड़ा लंबा सफर करके आया है, कपड़े उबार आलूद हैं, बाल गर्दे से अटे हुए हैं, यमुद्दु यदैहि इलस्समा, और अपने दोनों हाथ आसमान की तरफ फैला रहा, या रब वअन्ना युस्तजाबु लिज़ालिक, इस शख्स की दुआ कैसे कबूल हो, व मतअमुहु हरामुन व मलबसुहु हरामुन व गुज़िया बिल हराम, हालांकि उसका खाया हुआ हराम का है, उसका पहना हुआ हराम का है, उसका जिस्म हराम से बना है, हराम गिज़ा से तनोतोष बनाया हुआ है, ये चीज उसकी दुआ के लिए एक हिजाब बन गई है, कैसे कबूल हो, फअन्ना युस्तजाबु लिज़ालिक, ऐसे शख्स की दुआ कबूल हो तो कैसे हो। आपको किताबें मिलेंगी दुआ की कबूलियत के मकामात कौन कौन से हैं, दुआ की कबूलियत के औकात कौन कौन से हैं, ये सारी चीजें जमा हो गई, उससे ज्यादा मुतबर्रक मुकाम कोई होगा, उससे ज्यादा मुकद्दस मकाम कोई होगा, वहां पर पहुंचकर भी इंसान दुआएं मांग रहा है और दुआएं उसके मुंह पर दे मारी जा रही, क्यों कि मुखलिसीन लहुद्दीन, ये शान नहीं, ये नहीं है तो दुआ दुआ नहीं। हां ये बात ज़हन में रखिए कि दरे तौबा जो है वो वाह है, खुला हुआ है, आज तौबा करे वहीं पहुंचकर तौबा करे, पुख्ता अज़्म करे कि परवरदिगार आज से इखलास फिद्दीन के साथ तेरी बंदगी करूंगा, जो कुछ हो चुका है इसको माफ फरमा दे, आइंदा के लिए एक अज़्म मुसम्मम करता हूं, तो तौबा का दरवाजा खुला है, मालम यवरगर, जब तक कि मौत के आसार शुरू ना हो जाए तौबा का दरवाजा खुला है, बाजा बाजा हरच हस्ती बाजा, गर काफिर हो गिबर हो बुत परस्ती बाजा, ई दरगाह मा दरगाह नौमीदी नीस, सद बार अगर तौबा शिकस्ती बाजा, तौबा का दरवाजा खुला हुआ, लेकिन अज़्म मुसम्मम करोगे तो अभी दुआ कबूल होगी। यही सूरह बकरा में आया है उस रमजान के जिक्र के बाद, वैजा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब, उजीबु दावत अद्दाई इज़ा दअन फलयस्तजीबू ली वलयूमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। मैं कहा करता हूं कि ये वन वे ट्रैफिक नहीं चल सकता कि तुम हमसे मनवाए जाओ, हमारी भी तो मानो, जो हम कह रहे हैं उसे भी तो सुनो, हमारी पुकार पर भी तो लब्बैक कहो, ये तो दो तरफा मामला है। फस्कुरूनी अस्कुरकुम, तुम मुझे याद रखो मैं तुम्हें याद रखूंगा, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। हदीस में आता है कि मेरा बंदा मेरी तरफ चल कर आता है तो मैं दौड़ कर आता हूं, वो बारिश भर आता है मैं हाथ भर आता हूं, वो मुझे अगर अपने दिल में याद करता है मैं भी उसे अपने जी में याद करता हूं, वो मेरा जिक्र अगर किसी महफिल में करता है मैं उससे बहुत आला महफिल में उसका जिक्र करता हूं, ये दो तरफा मामला होगा, लिहाजा मुझसे मनवाना है तो मेरी मानो, फल यस्तजीबू ली वलयू। अब इसी दुआ के मादे से एक लफ्ज और बनता है दावत। देखिए इनफरादियत से अब मैं इज्तिमाईयत की तरफ जा रहा हूं, इनफरादियत से इज्तिमाईयत का जो पुल है वो दावत है। एक अल्लाह का बंदा जिसने इनफरादी सतह पर इस तौहीद के अमली तकाजे को अपनी जिंदगी में पूरा कर लिया वो बंदा रब बन गया, वो इंशराह सदर से कह सकता है कि इन्नी अब्दुल्लाह, मैं अल्लाह का बंदा हूं। अब वो क्या करेगा, अब इसी की दावत देगा, इसलिए कि एक फर्द से चिराग रोशन होगा, दिए से दिया जलेगा, ये बात तुमने अगर अपनी जिंदगी में इख्तियार की है अब इसको आम करो, जिससे तुम मोहब्बत कर रहे हो उसकी मोहब्बत की जोत जगाओ दूसरों के दिलों में, जिनके तुमने जिसकी इताअत को तुमने अपने ऊपर लाजिम किया है उसी की इताअत की तरफ लोगों को भी दावत दो कि उसके सामने झुके। ये है मरकजी आयत सूरह हामिम सजदा की, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ। उस शख्स से बेहतर बात और किसकी होगी जो अल्लाह की तरफ बुलाए और उसका अपना अमल दुरुस्त हो। ये नहीं है, ये सूरह बकरा में यहूदियों के बारे में फरमाया गया, أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَأَنتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ فَلَا تَعْقِلُونَ। क्या तुम लोगों को नेकी की दावत देते हो और अपने आप को भूल जाते हो, दरा हाल है कि तुम किताब पढ़ रहे हो तो क्या तुम अकल से काम नहीं लेते। ये उनका तर्ज अमल था जो बदकिस्मती से आज हमने भी अपनाया हुआ है, लेकिन ये कि असल में दावत का मकाम आता ही इसके बाद है कि खुद अल्लाह के बंदे बनो,
कहो कि मैं हूं अल्लाह का फरमाबरदार, और अब लोगों को दावत दो। वमन अहसनु कौलम मिम्मन दआ इलल्लाह व अमल सालिहन व قال انني من المسلمين। यह है सूरह हामी मसजदा की मरकजी आयत। अब इस दावत का हदफ क्या है, यह है मेरी गुफ्तगू का अहम तरीन हिस्सा। इस दावत का हदफ क्या है? क्या सिर्फ कुछ नमाजें पढ़ने वालों की तादाद ज्यादा कर देना? क्या सिर्फ कुछ दाढ़ी वालों की तादाद का तनासुब माशरे में बढ़ा देना? क्या शय है? यकीनन जब इस्लामी दावत होगी तो उससे यकीनन नमाज पढ़ने वालों की तादाद ज्यादा होगी। जो भी उस दावत को कबूल करेंगे वो इत्तेबाए सुन्नत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी करते हुए दाढ़ी भी रखेंगे। लेकिन क्या ये असल हदफ है? इसलिए कि हर कोशिश को आप एसेस करते हैं हदफ के हवाले से। टारगेट क्या था, जाना कहां था, मकसूद क्या है, मंजिल क्या है, उसके एतबार से असेसमेंट होगी कि कुछ आगे बढ़े कि नहीं बढ़े, वो कदम हमारा आगे बढ़ रहा है या मार टाइम कर रहे हैं एक जगह पर खड़े हुए। हरकत तो है लेकिन कोई फासला तय नहीं हो रहा। ये सारा असल में विद रेफरेंस टू द गोल, जो भी आपका हदफ है, हदफ क्या है इस दावत का, वो है जो सूरह शूरा की ये आयात 13-15 जो इस मौजू पर कुरान मजीद का ज़रवाए सनाम है। शरा लकुम मिन दीन, तुम्हारे लिए भी मुकर्रर किया है दीन में से या दीन के बारे में, ये दोनों तर्जुमे हो सकते हैं लेकिन नतीजे के एतबार से कोई फर्क वाकई नहीं होगा मफहूम में। अब इतना वक्त नहीं है कि मैं इनकी बारीकियों में जाऊं। क्या चीज मुकर्रर की है? वही मा वस्सा बिही नूहन, जिसकी वसीयत की थी अल्लाह ने नूह को, अला नबीना वाले सलातु वस्सलाम, वल्लजी औहैना इलैक, और जो ए मोहम्मद हमने वही की है आपकी जानिब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वमा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा, और जिसकी हमने ताकीद की थी इब्राहिम को और मूसा को और ईसा को, अला नबीना व अलैहिम सलातु वस्सलाम। अब वो है क्या? अन अकीमुद्दीन वला ततफर्रकू फी, दीन को कायम करो। ये दीन एक इज्तिमाई निजाम की हैसियत से पूरी इज्तिमाई जिंदगी पर गालिब आ जाए। इसलिए कि इंसान, आपको मालूम है, ग्रेगोरियस एनिमल है, मुतमद्दिन हैवान है, मिलजुल कर रहता है, तमद्दुन ने बड़े इर्तकाई मराहिल तय किए हैं। कभी इंसान गारों में रहता था तो कोई इज्तिमाईयत थी ही नहीं, इंफरादियत ही इंफरादियत थी। उससे आगे एक कबीले का निजाम बना तो कुछ ना कुछ इज्तिमाईयत आई, और देखिए नोट कर लीजिए, जैसे जैसे इज्तिमाईयत आएगी इंफरादियत का दायरा तंग हो जाएगा। आप फलां कबीले के हैं, ये उसकी रस्म है, ये उसकी रीत है, ये उसकी रिवायत है, ये उसका शेख है, उसका कहना मानना पड़ेगा, चाहे किसी जवान का खून खौल रहा हो, लेकिन ये कि कबीले की रिवायत है, कबीले का नज़्म है, कबीले की कानून है, आपको पाबंदी करनी पड़ेगी। जहां भी निजाम की तरफ पहला कदम आया है इनफरादियत का दायरा सुकड़ना शुरू हुआ। अब बाद शहर तो ऐसे थे जो एक ही कबीला उनमें आबाद था, उससे अगला स्टेप जो इंसान ने लिया है इज्तिमाईयत की तरफ, चंद कबीलों ने मिलजुल कर एक शहर में रहना शुरू किया। इससे वो चीज वजूद में आई जिसे आप शहरी रियासत कहते हैं, सिटी स्टेट। इसलिए कि जब चंद कबीले रहेंगे तो एक तो उनका अपना अपना यूनिट है, उनके अपने रसूम हैं, रिवाजात हैं, उनकी अपनी रिवायात हैं, लेकिन यह कि जो इंटरेक्शन होगा उनके माबैन, उसके लिए कुछ ना कुछ तय करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ उसूल होंगे, वो लिखे हुए हों या ना हो इससे कोई फर्क वाकई नहीं होता, लेकिन कुछ ना कुछ एक दस्तूर जो है वो बिल्कुल एक इब्तदाई और प्रिमिटिव फॉर्म में वो पैदा हो जाएगा जबकि दो कबीले एक जगह रहेंगे। मैं मिसाल दे दूं आपको, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में हमें ये दोनों चीजें बेकमक नजर आती हैं। इसलिए कि मक्का एक कबीले का शहर था, वहां सिर्फ करशी रह सकता था, या करशी, या करशी का गुलाम, या करशी का हलीफ, किसी की अमान में आप आ गए तो आप रह सकते, तीसरा चौथा कोई किसी कैटेगरी का आदमी वहां नहीं रह सकता। वो था एक कबीले का शहर, तमद्दुन के एतबार से यह ज्यादा प्रिमिटिव था। मदीना मुनव्वरा पांच कबीलों का शहर था, तमद्दुन के एतबार से एक स्टेप फॉरवर्ड, इसलिए कि तीन कबीले यहूद के आबाद थे, बनू नजीर, बनू कैनका, बनू कुरैजा,
اور دو تھے اصل عرب قبائل جو یمن سے آ کر آباد ہوئے، اوس اور خزرج۔ اب ظاہر بات ہے کہ ان کے مابین کچھ نہ کچھ طے ہوگا، قبیلے کا اپنا نظام تو چلے گا اپنی روایات کے مطابق، لیکن یہ کہ آپس میں معاملہ ہوگا تو کیسے ہوگا، کچھ نہ کچھ بات طے کرنی ہوگی۔ اور یہ بات شاید عجیب لگے بہت سے حضرات کو جن کے علم میں پہلے نہ ہو کہ ان کے ہاں یہ طے تھا کہ ایک اوسی کی قیمت کے مقابلے میں خزرجی کی قیمت 3 گنا ہوگی، اس لیے کہ خزرج بڑا قبیلہ تھا، اوس چھوٹا تھا۔ تو اگر کوئی خزرجی قتل کر دے اوسی کو تو فرض کیجئے کہ 10,000 دینے پڑے، تو اگر کوئی اوسی قتل کر دے گا خزرجی کو تو 30,000 دینے پڑیں گے۔ اب آپ سوچئے کہ جو اوسی نوجوان ہوتے ہوں گے ان کے خون کھولتے ہوں گے کہ نہیں، کہ کیا میرے خون کی قیمت اس خزرجی کے مقابلے میں تہائی، یہ مجھ سے کوئی اعلیٰ تر انسان ہے؟ لیکن یہ کہ طے ہے، قبیلے کا آپس میں معاملہ بنا ہوا ہے، ماننا پڑے گا۔ تو یہ سٹی اسٹیٹ قائم ہوئی، سٹی اسٹیٹ سے آگے بڑھے آپ تو اب بڑی بڑی مملکتیں، امپائرز، اور حضور کے زمانے میں بھی یہ دو امپائرز تھے، رومن امپائر اینڈ دی پرشین امپائر، یہ دو عظیم اس وقت کی سپر پاورز تھیں۔ تاریخ کئی صدیوں سے جھولا جھول رہی تھی ان دونوں کے مابین، کبھی رومی آگے بڑھتے تھے ایرانیوں کو دھکیل دیتے تھے پیچھے، کبھی ایرانی آگے بڑھتے تھے رومیوں کو دھکیل دیتے تھے، کبھی تو وہ بالکل یورپ تک جا پہنچاتے تھے، جیسے کہ کیخسرو کے زمانے میں، سائرس کے زمانے میں ہوا ہے۔ بہرحال یہ بھی جو تمدن کی سطح ہے موجود تھی۔ اس کے بعد اب ایک سٹیپ اس کے بعد سے آج تک انسان نے لیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ اب کانسیپٹ آف سٹیٹ، ریاست کا تصور۔ پہلے ریاست اور حکومت گڈمٹ تھے، آپ حکومت کے وفادار ہیں کہ ریاست کے وفادار ہیں، اس میں کوئی فرق نہیں تھا۔ جو بھی حاکم کے خلاف اگر کھڑا ہو گیا تو باغی قرار پایا، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ کیا تھا۔ لیکن آج انسان کا تمدن جو ہے ایک قدم اور آگے جا چکا ہے، اب ریاست علیحدہ ہے، حکومت علیحدہ ہے، ریاست ہے اصل شے جس کی وفاداری ہے، ریاست ہے کہ جس کے ساتھ آپ کا تعلق ہے۔ حکومت کو تو بنانا یہ آج عوام کا حق تسلیم کیا گیا، بنائیں یا بگاڑ دیں، ختم کر دیں، بدل دیں۔ تو یہ جو کانسیپٹ اسٹیٹ کا، اب یہاں بات بہت آسان ہو گئی ہے کہ توحید کا عملی تقاضا اجتماعی سطح پر کیا ہوگا، کہ ایک اسلامی ریاست جو بہمہ وجوہ اسلامی ہو، جو پوری انسانی زندگی اور اس کے جملہ اجتماعی پہلوؤں کو اپنے احاطے میں لے لے، اس پر اللہ کا دین غالب ہو جائے، زندگی کا کوئی گوشہ اس کے دائرے سے باہر نہ رہے، سماجی نظام ہو تو اس کے تحت، معاشی نظام ہو تو اس کے تحت، سیاسی نظام ہو تو اس کے تحت، قانون فوجداری ہو تو اس کا، قانون دیوانی ہو تو اس کا، قانون شہادت ہو تو اس کا، قانون وراثت ہو تو اس کا۔ اس میں صرف اکوموڈیٹ کرتی ہے اسلامی ریاست کہ مائنورٹیز کو پرسنل لاء میں ان کو اجازت دے دی جائے گی، وہ عبادت جس طرح چاہیں کریں، شادی بیاہ جیسے چاہیں کر لیں، نکاح طلاق کے جو قوانین چاہیں بنا لیں، لیکن یہ ہے کہ لا آف دی لینڈ وہ اللہ کا ہوگا۔ یہ ہے اقامت دین، دین کو ایک نظام کی حیثیت سے قائم کر دینا کہ وہ صرف انفرادی افیئر بن کر نہ رہ جائے۔ میں نے تو جیسا کہ عرض کیا تھا نا کہ وہ ہمارے ہاں تو انفرادی بھی نہیں رہا، وہ صرف عقیدے کی چیز بن کر رہ گیا ہے۔ یہ توحید کی تکمیل جو ہوگی اس وقت ہوگی، وہ جس کو اقبال نے کہا ہے نا کہ وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ یہ نور توحید کا اتمام کب ہوگا؟ جبکہ پورے اجتماعی نظام پر اللہ کا دین غالب ہو جائے۔ اب اس کو ذہن میں رکھیے، ایک اصطلاح اس کے لیے ہے یہ اقامت دین، جو یہاں دین کو قائم کرو۔ اس میں تھوڑا سا اشتباہ بعض حضرات پیدا کرتے ہیں کہ اس کا ترجمہ تو ہے دین کو قائم رکھو، اور میں عرض کیا کرتا ہوں جیسے میں نے وہاں عرض کیا تھا کہ وقت نہیں ہے تفصیل میں جانے کا، ورنہ میں اس کی وضاحت کر دیتا کہ نتیجے کے اعتبار سے نہ اس میں فرق ہے نہ اس میں فرق ہے۔ اس قائم رکھو اور قائم کرو کا بہترین جو معاملہ سمجھ میں آ جائے گا وہ خیمے کی مثال سے۔ خیمہ اگر کھڑا ہے تو آپ اسے کھڑا رکھیں گے، خیمہ گر گیا ہو تو اسے کھڑا کریں گے، ان دونوں کا در حقیقت یہ ایک ہی چیز ہے، ایک ہی مفہوم ہے جس کو الفاظ میں آپ نے بدل دیا۔ فرض کیجئے خیمہ کھڑا ہے، استادہ ہے، اور تیز آندھی آ گئی ہے، اب آپ کیا کریں گے؟ اس کی رسیوں کو مضبوط کریں گے، اس کے کھوٹوں کو اور
मजबूती के साथ गाड़ेंगे। हो सकता है कि कोई वक्त आए कि आप रस्सियों के साथ भी अपने आप को यानी उसको पकड़ कर खड़े हो जाएं, बांसों को पकड़ कर खड़े हो जाएं। ये सब कोशिश क्या होगी? खेमे को कायम रखना, अगर वो खड़ा है, और अगर खेमा गिर गया हो तो खेमे को खड़ा करना। अब रखना जेमानीदार, यही है इकामत दीन का मफहूम। दीन कायम है तो कायम रखो, कायम नहीं है तो कायम करो। अन अकीमुद्दीन, के पूरी इज्तिमाई जिंदगी में असलुल उसूल ये हो जाए। अब चूंकि आज की इस मजलिस की सदारत कर रहे हैं एक बहुत माहिर और हमारे यहाँ के मशहूर कानून के जानने वाले और अपने कानून के तहत फैसले सादिर करने वाले, तो मैं थोड़ा सा कुछ मुझे नजर आए हैं काले कोट और भी कि शायद इस उनके लिए दिलचस्पी की बात हो ये कि वाकया ये है कि इस्लामी रियासत के लिए सिर्फ एक दफा काफी है। एक दफा जो हमेशा से हमारे यहां दस्तूरों में रही है, हर दस्तूर में रही है। और मैं वाकईतन दाद देता हूं, मुझे मालूम नहीं किसने ये अल्फाज इसके कॉइन किए और फ्रेम किए हैं, लेकिन हकीकतन निहायत जामे अल्फाज हैं, नो लेजिस्लेशन विल बी डन रिपग्नेंट टू द कुरान एंड द सुन्ना, दैट्स ऑल। ये बिल्कुल काफी है, 100% ऑपरेटिव इसको कर दीजिए। इसमें से एक चीज को भी मुस्तस्ना रखा तो सबकी नफी हो जाएगी, वो हो जाएगा वो आया है मुबारका अफतो मनूना बेबाजिल किताब व तकफुरून बेबास फमा जजाउ मन यफअल ज़ालिका मिनकुम इल्ला खिज़्युन फिल हयातिद दुनिया व यौमल क़ियामति युरद्दून इला अशद्दिल अज़ाब वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून। क्या तुम हमारी किताब और शरीयत के एक हिस्से को मानते हो और एक को नहीं मानते? तो जो कोई भी तुम में से यह रविश इख्तियार करेगा उसकी सजा इसके सिवा और कुछ नहीं है कि उसे दुनिया में जलीलो खार कर दिया जाए और कयामत के दिन शदीद तरीन अजाब में झोंक दिया जाए। और कान खोल कर सुन लो कि अल्लाह गाफिल नहीं है उससे कि जो कुछ तुम कर रहे हो, तुम्हारे जाहिर को नहीं देखेगा, वो तुम्हारे एक एक अमल से वाकिफ है। वह अल्लाह हो गए गाफिल अम्मा तअमलून। तो अगर एक चीज को भी मुस्तस्ना कर दिया, मालियाती मामला मुस्तस्ना, आयली कानून मुस्तस्ना, हर शय की नफी हो गई, आप बड़ी से बड़ी कोर्ट बनाकर बिठा दीजिए, बड़े से बड़े उलमा को बिठा दीजिए, अगर आपने शरीयत कोर्ट बनाई है, अगर आपने एक पहलू से भी उनके हाथ बांध दिए तो कुल की नफी है। यहां तो कुल चाहिए, मुखलिसीन लहुद्दीन, जैसे एक फर्द चाहे वो कितनी ही नमाजें पढ़ रहा हो, रोजे रख रहा हो, अगर उसने अल्लाह की हराम की हुई किसी शय को अपने लिए हलाल ठहरा लिया, उसने अपनी हर शय की नफी कर दी। हां अगर कहीं खता हो गई, जज्बात में बहकर गलती कर बैठा है, कहीं इंसान पर गफलत तारी हो गई थी, उसकी उस खुदी और अना की गिरफ्त जो है उसके हैवानी मुहर्रिकात अमल पर कमजोर पड़ गई थी, उस वक्त कोई हरकत उससे सरजद हो गई, कोई हरज नहीं, फौरन तौबा करो। इन्नमत तौबतु अलल्लाहि लिल्लज़ीना यअमलूना सुअ बिजहालतिन सुम्मा यतूबूना मिन करीबिन। अल्लाह ताला ने अपने ऐसे बंदों की तौबा को कबूल करना अपने ऊपर वाजिब कर लिया है जो नादानी में जज्बात की रौ में बहकर कोई गलत हरकत कर बैठते हैं लेकिन फिर फौरन रुजू करते हैं, इसलिए कि जज्बात का तूफान जो है, मैं अभी क्वेटे में मिसाल देकर आया हूं, पहाड़ी इलाके के लोग खूब समझते हैं, हमारे मैदानी इलाकों में सैलाब आता है तो रफ्ता रफ्ता आता है, जाता है तो भी जाते जाते जाता है, और पहाड़ी इलाकों में आता है तो तूफान आनन फानन और जाता भी इसी तरह है। जज्बात का मामला भी ये है, इसमें तूफान आता है, जोश आता है, वो भी बड़ी तेज रफ्तारी से, लेकिन फिर वो जाता भी उसी रफ्तार से। तो जज्बात की रौ में बहकर कोई अमल इंसान ने अगर किया है तो जैसे ही वो जज्बात का रेला गुजर जाएगा सैलाब का, फौरन होश में आएगा, ये मैं क्या कर बैठा, ये मुझसे क्या हो गया। अब उसके अंदर पशेमानी पैदा हुई, वो उस पशेमानी के साथ, देखिए इकबाल का यह शेर आपको मालूम होगा, बिल्कुल नौजवानी का, इस पर दाग दहलवी ने यह कहा था कि साहिबजादे इस उम्र में, और यह शेर, मोती समझ के शान करीमी ने चुन लिए कतरे जो थे मेरे अरके इंफ़िआल के। ये पशेमानी से जब पेशानी जो है अरक आलूद हो जाती है तो अल्लाह ताला को बहुत महबूब है। अल्लाह ताला अपने उस बंदे को बहुत मोहब्बत भरी निगाह से देखते हैं कि इससे खता हो गई थी लेकिन इस पर फौरन पशेमानी तारी हुई है और इसकी पेशानी अरक आलूद हो गई। अल्लाह ताला उस तौबा को कबूल करता है, और बल्कि मैंने तो तर्जुमा करके आपको बताया, अल्लाह ने अपने ऊपर वाजिब कर लिया है अपने ऐसे बंदे की तौबा कबूल करना, लेकिन खूब जानबूझकर
सौ बहाने बनाकर क्या करें, इसके बगैर गुजारा नहीं, इसके बगैर तो मुमकिन ही नहीं है, कारोबार नहीं हो सकता, फला काम नहीं हो सकता, है तो हराम लेकिन अब क्या करें। ये जो आपकी कोल्ड कैलकुलेशन के साथ अगर आपने एक हराम शय को भी अपनी जिंदगी में मुस्तकिल कायम कर लिया, आपकी सारी दीनदारी की नफी हो जाएगी। इन दोनों के दरमियान जमीन और आसमान का फर्क। इसी तरीके से इज्तिमाई सतह पर जिंदगी के किसी गोशे को भी मुस्तस्ना कर लेंगे तो आपका ज़कात का निज़ाम और सलात का निज़ाम जो टूटे फूटे अंदाज में जो भी कायम किया गया या नहीं किया गया, इसकी कोई हकीकत नहीं रह जाएगी जब तक कि ये एक दफा 100% ऑपरेटिव ना हो जाए। बाकी जिन चीजों पे असल झगड़े हमारे यहां होते हैं उनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। कोई नस न कुरान की है न हदीस की है कि आपका निज़ाम जो है वो पार्लिमानी होना चाहिए कि सदारती होना चाहिए, आपका कॉन्फेडरेशन होना चाहिए या फेडरेशन होना चाहिए, यूनिटरी सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट होना चाहिए, कुछ नहीं। कोई लेजिस्लेचर बाई कैमरल हो यूनिकैमरल हो कोई परवाह नहीं, जो चाहो करो, लेकिन बस एक दफा को 100% ऑपरेटिव कर दो। हर शख्स को हर वक्त यह हक हासिल हो कि वो अदालत आलिया का जाकर कुंडा खटखटाए कि जनाब मैं साबित करता हूं कि फला कानून की फला दफा किताब सुन्नत के खिलाफ। कीजिए, आइए, उलमा आए, जो आए आर्गू करें, साबित कर देंगे तो वो कल अदम हो जाए। अगर कोई पार्लियामेंट के जेरे गौर है कोई कानून, अभी वो बिल की शक्ल में है, अभी वो तजवीज की सूरत में है, उसी वक्त आप कुंडा खटखटा सकते हैं कि इसकी फला शिक जो है वो किताब सूरत के मुनाफी में साबित करता हूं, वो उसी वक्त खत्म हो जाएगा। इस एक चीज को आप कायम कर दीजिए कि मुताए मुतलक अल्लाह है और जिंदगी का कोई गोशा उससे मुस्तस्ना नहीं है, उसके दीन का गलबा है पूरे के पूरे निजाम इताअत पर। मैं अर्ज कर रहा था कि यह कुरान मजीद में इस्तिलाहात मुतअद्दिद हैं, मफहूम एक ही है। बिल्कुल आगाज में फरमाया गया था या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंजिर व रब्बका फकब्बिर, ए लिहाफ में लिपट कर लेटने वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब उठो, कमर कस लो, अपनी अमली जिद्दोजहद का आगाज करो। और उसका नुक्ता आगाज क्या है? इंजार, आखिरत की खबर देना, नींद के मातों को जगाओ, ये समझे हुए हैं कि यही बस दुनिया ही दुनिया है, कोई आखिरत नहीं, कोई हिसाब किताब नहीं। इन्हें बताओ कि एक दिन उठना है मरने के बाद और अपने रब के हुजूर में हाजिरी है और जवाबदेही है, और तुम्हारी इस अमली जिद्दोजहद की मंजिल क्या है? तकबीर रब, रब को बड़ा करो, यानी रब की बड़ाई नाफिस करो, वो निजाम हो जाए कि जिसमें माना जाए कि सुप्रीम अथॉरिटी अल्लाह है, इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह। इसीलिए मैंने सूरह बनी इसराइल की जो आखिरी आयत पढ़ी थी अपने खिताब के आगाज में, वो इस एतबार से कि वो आयत भी मेरे नजदीक तौहीद के मौजू पर जामे तरीन आयात में से कुरान मजीद थी। कुल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदा, कहो कि कुल शुक्र और कुल तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने किसी को अपना बेटा औलाद नहीं बनाया। नंबर एक, वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्क, उसका कोई साजी नहीं है हुकूमत में, हाकिम हकीकी सिर्फ वो है। वलम यकुल लहू वलीयुम मिन अज़्ज़ुल, ना ही उसका कोई दोस्त है उसकी किसी कमजोरी के बायस। तुम दोस्तियां पालते हो अपनी कमजोरी की वजह से कि दोस्त कभी काम आएगा, जब इस वजह से किसी की दोस्ती पालते हो तो दोस्त की नाजायज बात भी माननी पड़ती है। अल्लाह के दोस्त हैं, औलिया अल्लाह हैं, लेकिन किसी जुल के बाइस नहीं है, किसी कमजोरी के बाइस नहीं है कि उसका कोई वली उससे कोई नारवा बात तस्लीम करा सके। कब्बिर हो तकबीरा, और उसे बड़ा करो जैसे कि उसकी बड़ाई का हक है। हमारी बदकिस्मती है कि तकबीर के मानी भी हमने समझ ली अल्लाह अकबर कहना, बहुत जोश आया और नारा तकबीर और जोर से मारा नारा और सारी जो स्टीम आउट हो गया सारा जोश वहीं का वहीं, आगे अमल के लिए कुछ रहता ही नहीं। और तकबीर के मानी ये समझे कि अल्लाह अकबर कहना, हालांकि अल्लाह अकबर कहना तो इसके मानी जुजवन या मजाजन होंगे। तकबीर के लफ्जी मानी क्या है? किसी शय को बड़ा करना। इसमें तस्गीर तो आपने पढ़ा होगा ग्रामर में, किसी चीज को छोटा करना, रिवर से रिव्यूलेट, बुक से बुकलेट, ये छोटा कर रहे हैं, इसमें तस्हील है। किताब से किताबचा, तस्हील के मानी क्या है? किसी शय को आसान बनाना। तकबीर के मानी किसी को बड़ा करना। अल्लाह बड़ा तो है लेकिन उसकी बड़ाई यहां नाफिज नहीं है, कायम नहीं है, मानी नहीं जा रही, उसकी बड़ाई को नाफिज।
یہ ہے ہدف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، پوری جد و جہد کا جو ہدف ہے، یہی وہ چیز ہے جو یہاں فرمائی ان اقیم الدین، یہی وہ چیز ہے کہ جو قرآن مجید کی مدنی صورتوں میں تین جگہ پر آئی، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ، وہی ہے اللہ جس نے بھیجا اپنے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم الہدا اور دین حق دے کر تاکہ غالب کریں اسے کل کے کل دین پر، پورے کے پورے نظام اطاعت پر، کوئی بھی حصہ مستثنا رہ گیا۔ آپ کو معلوم ہے کہ کل میں سے چاہے چھوٹا سے چھوٹا جز نکال لیں، باقی جو ہوگا وہ بھی اب کل نہیں، جز رہ جائے گا۔ 100 میں سے ایک نکال لیں گے تو 99 بھی کل نہیں ہے، وہ بھی اس کا ایک جز ہے۔ تو کوئی چیز بھی نکل گئی تو علی الدین کل ہی کا تقاضا ختم ہو گیا۔ یہی مفہوم آیا ہے سورہ انفال میں، اور یہ کب آیا؟ جبکہ حضور کی وہ انقلابی جد و جہد، جس پر مجھے تفصیل سے گفتگو کل کرنی ہے انشاءاللہ، وہ جو آپ کو کوئی ایک نقشہ سا تقسیم ہوا ہوگا، نارتھ ناظم آباد میں میری ایک تقریر کل ہے، یہ جو تکبیر رب ہے یا اقامت دین ہے یا اظہار و دین الحق علی الدین کلہی ہے، اس کے لیے جدید اصطلاح ہے اسلامی انقلاب۔ وہ اسلامی انقلاب کیا ہے؟ اللہ کے نظام کی بالادستی۔ اسی کے لیے جب حضور کی انقلابی جد و جہد کا مرحلہ وہ آ گیا، آرمڈ کانفلکٹ والا، مسلح تصادم والا، تو فرمایا گیا سورہ انفال میں وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ۔ اے مسلمانوں، اب جب کہ تمہاری تلواریں نیاموں سے باہر آ گئی ہیں، اب یہ واپس نیام میں نہیں جائیں گی جب تک کہ بغاوت اور فتنہ اور فساد بالکل فرو نہ ہو جائے اور دین کل کا کل صرف اللہ کے لیے۔ یہ کل کے لفظ پر غور کیجئے۔ آپ نے اگر کچھ اجزاء کو سمیٹ کر اور سمجھا ہوا ہے کہ آپ نے دین کو سینے سے لگا رکھا ہے، تو یہی ہے اصل میں مغالطہ، یہی ہے سنویت، یہی ہے تسلیس۔ کہیں دین انسان کے نظام زندگی کو تین حصوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ اسلام ہمارا دین ہے، بلکہ دین کی بجائے وہاں لفظ مذہب ہونا چاہیے تھا، اور جمہوریت ہماری سیاست ہے، اور سوشلزم ہماری وہ معاشیت کہا کرتے تھے معیشت کی بجائے۔ بہرحال یہ تسلیس ہے، اور جو سیکولرزم ہے یہ سنویت ہے کہ ایک ہمارا اجتماعی نظام ہے، اس کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں، مذہب کا تعلق جو ہے وہ نماز روزے پرسنل لا سے ہے، یہ سنویت ہے۔ توحید کیا ہے؟ کہ پوری انسانی زندگی ایک وحدت، ایک ایسی وحدت کہ جس کا کوئی حصہ بھی اس سے منفرد نہ ہونے پائے، ان آرگینک ہول، حیاتیاتی وحدت، ایک ان آرگینک ہوتا ہے معاملہ۔ اگر آپ کا لوہا پڑا ہوا 10 من، آپ نے اس میں سے 2 من ادھر کر دیا، 8 من ادھر کر دیا، لیکن ہاتھی کا جو آرگینک ہول ہے وہ اگر 50 من کا ہے تو اس کو 20-20 من کے 2 حصوں میں کروں گے تو وہ ختم ہو جائے۔ یہ جو حیاتیاتی وحدت ہے، آرگینک ہول، اسلام ایک نظام زندگی کی حیثیت سے ایک آرگینک ہول ہے۔ اب میں یہ کل عرض کرنے والا ہوں اصل میں کہ اسلامی نظام جسے ہم کہتے ہیں اجتماعی نظام، وہ بھی در حقیقت اسی نقطۂ توحید کی شرحیں ہیں۔ یہ سب کیا ہے؟ فقط ایک نقطۂ ایمان کی تفسیریں۔ اسلام کا معاشی نظام، اس کی اصل اصول توحید۔ اسلام کا سیاسی نظام، اس کا اصل اصول توحید۔ اسلام کا سماجی نظام، اس کا اصل اصول توحید۔ لیکن وہ میری اس وقت کی گفتگو سے باہر ہے۔ بہرحال عملی تقاضا جان لیجئے، توحید، عقیدہ توحید کا عملی تقاضا اجتماعی سطح پر یہ ہے کہ اس نظام کو قائم کرنے کی جد و جہد کیجئے، اس کے لیے تن من دھن لگا دیجئے۔ یہی ہے جسے جہاد فی سبیل اللہ کہا گیا ہے اس آیت میں کہ قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ تو یہ جہاد فی سبیلہ کیا ہے؟ اب اس کو میں علامہ اقبال کے الفاظ میں اگر آپ کے سامنے بیان کروں، اس قدر خوبصورت اشعار ہیں یہ، جب پہلی مرتبہ میں نے پڑھے تو دنگ رہ گیا کہ ایک شخص کی عظمت، اس کے فکر کی بلندی کا کوئی تصور۔ اقبال نے جو کہا تھا غالب کے بارے میں کہ فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا، ہے پرے مرغ تخیل کی رسائی تا کجا، تو میں سمجھتا ہوں کہ غالب کے بارے میں تو خیر انہوں نے کہا، اور میں اس پہ کوئی تنقید نہیں کرتا، میں سمجھتا ہوں کہ کچھ احتراماً ادباً کہا ہے۔ حقیقتاً یہ شعر اگر راست آتا ہے تو خود علامہ اقبال پر۔ فکر کی اس بلندی کو دیکھیے،
मकाम बंदगी दीगर, मकाम आशिकी दीगर। जरा नोट कीजिए, ये बंदगी, ये मैंने अर्ज किया था कि ये पहला तकादा है अमली इनफरादी सतह पर, अल्लाह का बंदा बन जाना हमतन उसकी इताअत के को खालिस करते हुए। मकाम बंदगी दीगर, ये भी अभी पहला मकाम है, और ये मकाम तो वो है कि जिस पर पूरे उतर रहे हैं फरिश्ते। मकाम बंदगी दीगर, मकाम आशिकी दीगर, ज़े नूरी सजदा मी खाही, ज़े खाकी बेश अज़ा खाही। ये नूरी जो है फरिश्ता, उससे तुझे सजदा चाहिए। वनुसब्बिहु वनुक़द्दिसु लक, नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका वनुक़द्दिसु लक। ये तो उनकी शान है ही है, अल्लाह के हर हुक्म की तामील कर रहे हैं, लेकिन इससे आगे उससे तकाजा कुछ नहीं है। इस खाकी इंसान से अल्लाह तेरा तकाजा उससे भी कहीं ज्यादा है। ज़े नूरी सजदा मी खाही, ज़े खाकी बेश अज़ा खाही, चुना खुदरा निगहदारी के बाई बेने आदिहा, शहादत पर वजूद खुद खूने दोस्ता खाही। तू चाहता क्या है? तेरे चाहने वाले अपने खून की सुर्खी से तेरी तौहीद के निजाम को कायम करें, तेरा निजाम दुनिया में बरपा करें, अपनी गर्दनें कटवाएं। इन अल्लाह युहिब्बुल लजीना युकातिलूना फी सबीलिही सफ्फन कअन्नहुम बुनियानुन मरसूस। अल्लाह को तो मोहब्बत अपने उन बंदों से है जो उसकी राह में जंग करते हैं सफ़े बांध कर, गोया के सीसा पिलाई हुई दीवार है। ये मकाम आशिकी है। क्यों है? जरा समझ लीजिए इसको भी। इसको एक हदीस के हवाले से बहुत खूबसूरती से समझा जा सकता है। हुजूर फरमाते हैं, ये वैसे तो बहकी की रिवायत है, लेकिन मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने जो खुतबात जुमा मुरत्तब किए हैं उनमें भी ये हदीस उन्होंने शामिल की है। औहल्लाहु अज़्ज़ा वजल इला जिब्राइल अलैहि सलातु वस्सलाम अनिक्लिब मदीनत कज़ा व कज़ा बेअहलिहा। अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल को हुक्म दिया कि फला फला बस्तियों को उसके रहने वालों समेत उलट दो, तलपट कर दो, जैसे अजाब कौम लूत पर आया कि या किसी और कौम पर आया, उस तरह के अजाब की बस का हुक्म, अजाब इस्तीसाल, अजाब हलाकत। काला फकाला, हुजूर फरमाते कि इस पर हजरत जिब्राइल ने अर्ज किया बारगाह खुदाबंदी में, इन नफीहा अब्दक फुलानन लम यअसिक तरफतैन, परवरदिगार उस बस्ती को उलट दू, डरा हाले के उसमें तो तेरा वो बंदा भी है, फला बंदा जिसने कभी पलक झपकने जितनी देर भी मासियत में बसर नहीं की। अब मकाम बंदगी पर बतमाम व कमाल मुतमक्किन होने का इससे आगे कोई मकाम है, कोई मर्तबा है? एक शख्स इतना जाहिद, इतना आबिद, इतना इताअत शार, इतना फरमा बरदार कि गवाही देने वाले कौन है? जिब्राइल। कहां दे रहे हैं? बारगाह खुदाबंदी में, जहां अबू जहल भी झूठ नहीं बोल सकेगा। वकाला सवाबा, वहां और अब यहां जिब्राइल हैं, कोई मुबालगे वाली बात नहीं हो सकती। लेकिन एक मरतबा मेरी जबान से ये अल्फाज निकले, ये मुबालगा नहीं है, लेकिन आप ज्यादा से ज्यादा मुबालगा करेंगे तो और क्या कहेंगे? आप सोचिए, इससे आगे कहने के लिए कुछ है? लम यासे का तरफत ऐन, परवरदिगार उसने तो तेरी कभी मासियत में पलक झपकने जितनी मुद्दत भी बसर नहीं की, उसको भी हलाक कर दूं। काला फकाला, हुजूर फरमाते हैं कि इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया, इक्लिबा अलैहि वालेहिम, उल्टो इस बस्ती को पहले उस नाहंजार पर फिर दूसरों पर। क्यों? ये क्यों दोहरा मुजरिम हो गया? फइन वजहहु लम यतमार फी यसाअतन कत, इसलिए कि उसके चेहरे का रंग कभी मेरी गैरत और हमीयत की बुनियाद पर मुतगैर नहीं हुआ। वो लगा रहा मस्त रखो जिक्र फिक्र सुबहगाही में इसे, और पुख्ता तर कर दो मिजाज खानकाही में इसे। उसका मामला ये रहा, वो अपनी ही जाती नेकोकारी में और इबादत गुजारी में और दीनदारी में लगा रहा, उसकी गैरत और हमीयत ने कभी जोश नहीं मारा, उसके खून कभी खौला नहीं इस पर कि मेरे कानून की धज्जियां बिखर रही थी, मेरी शरीयत का इस्तेहज़ा हो रहा था, मुनकरात फैलते चले जा रहे थे, और तू फकत अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ये दोहरा मुजरिम है, लिहाजा पहले इस पर उल्टो। इक्लिबा अलैहि वालेहिम फइन वजहहु लम यतमअर फी यसाअतन कत। मैं मिसाल देकर समझाया करता हूँ अवामी इज्तिमाआत में कि आपको कोई माँ की गाली दे दे, क्या होगा? अगर तो कुछ आप में जान है तो वो जाने नहीं पाएगा, और अगर जान नहीं है तब भी कम से कम अगर आप उसे इंतकाम नहीं ले सकते तो पूरे जिस्म का खून तो एक मरतबा आपके चेहरे में आ जाएगा।
आप अपनी जगह पर कांप कर तो रह जाएंगे, खोल तो उठेगा आपका खून। और अगर यह भी नहीं है तो इसका मतलब है बेगैरत और बेहमियत है। इसी तरीके से अल्लाह के दीन को पामाल देखकर कि पस्ती का कोई हद से गुजर ना देखे, इस्लाम का गिर कर ना उभर ना देखे, माने न कभी के मद है हर जज़्र के बाद दरिया का हमारे जो उतरना देखे। और ऐ खासा ऐ खासा ने रसूल वक्त दुआ है, उम्मत पे तेरी आके अजब वक्त पड़ा है। वो दीन जो बड़ी शान से निकला था वतन से, परदेश में वो आज गरीबुल गुरबा है। और इकबाल ने भी यही मरसिए कहे हैं, ऐ बादे सबा कमली वाले से जा कहियो पैगाम मेरा, कब्जे से उम्मत बेचारी के दीन भी गया दुनिया भी गई। इस हाल को देखकर एक इंसान अपने धंधे, अपने कारोबार, अपने कारखाने, अपनी तिजारतें, अपने प्रोफेशन, इनमें मगन है, उसका खून जोश नहीं खा रहा। वो अल्लाह ताला की गैरत और हमियत से इस दर्जे तही हो चुका है, दीनी हमियत और गैरत से इस दर्जे महरूम हो चुका है कि उसके एहसासात पर जू तक नहीं रेंग रही, तो मालूम हुआ कि ईमान का बेड़ा गर्क हो चुका है। वो जो इकबाल ने एक नज़्म लिखी है रोहिला पर, रोहिला किस कदर जालिम जफाजू कीना परवर था, निकाली शाह तैमूरी की आंखें नोके खंजर से, उसमें आखिरी वाक्य आपने पढ़ा होगा जिसको नजमाया है कि उस रोहिले ने ये जरा जायजा लेने के लिए कि अब तैमूरी खून के अंदर कोई हमियत की हरारत रह गई है या नहीं, तो जब वो गया हरम में तो वहां जाकर उसने अपना जो कमरबंद था जिसमें खंजर लगे तो खोल कर रख दिया और लेट गया इस्तराहत के लिए। बहाना यह बनाया कि सो रहा हूं कि देखें इन तैमूरी बेगमात के अंदर कोई हमियत और गैरत है, कोई मेरा खंजर लेकर मुझ पर हमला आवर होती है कि नहीं। जब देखा कि कुछ नहीं हुआ तो कहा कि गैरत नाम था जिसका गई तैमूर के घर से, वो गैरत दीनी है कि जिससे हम तही दस्त हो चुके हैं। और तौहीद का तकाजा ये है, तौहीद के तकाजे में बशरियत और नूर का झगड़ा, तौहीद के मबाहिस के अंदर साया था कि नहीं था, तौहीद के मबाहिस और शिर्क के मबाहिस में इल्मे गैब का झगड़ा जो कभी तय हुआ ना होगा, इसलिए कि सिवाय लफ्जी निजा के कुछ भी नहीं, वो एक लफ्जी झगड़ा है। मैंने अर्ज किया था ना कि जो तौहीद सिफाती है ये बड़ा ही नाजुक मामला है कि अल्फाज मुश्तरक है सिफात के लिए जो मुस्तमल है अल्लाह के लिए मखलूकात के लिए, अब उसमें जो चाहे आप कहते रहिए, लेकिन ये कि असल ये है मैदान वफी जाले कफल यतनाफसिल मुतनाफिसून। तौहीद का तकाजा तो ये होगा इस पूरे कुरे अर्जी पर अल्लाह ताला के दीन का गलबा, ये मेरे और आपकी जिंदगी का मकसूद बने, मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी, और उसके लिए पहली मंजिल के तौर पर इस ममलकत खुदादाद में अल्लाह के दीन के गलबे के लिए तन मन धन लगाना। लेकिन उसके शर्त अवलीन वही होगी, पहले अपने वजूद पर अल्लाह के दीन को कायम किया। अगर अपने इस छोटे से वजूद पर अल्लाह के दीन को कायम नहीं कर सकते तो कोई हक नहीं पहुंचता इस्लाम का नाम भी अपनी जबान से लेने का। लेकिन यह है कि अगर उस तदरीज से चलेंगे तो तौहीद का अमली तकाजा इंफरादी सतह पर पूरा कीजिए और फिर तौहीद का अमली तकाजा इज्तिमाई सतह पर पूरा करने के लिए कमर बस्ता हो जाइए। वो तकबीर रब के लिए जो मैं अर्ज कर रहा था, इकबाल के दो अशार वो भी बहुत खूबसूरत हैं, या वसअत अफलाक में तकबीर हो अल्लाह, या खाक की आगोश में तस्बीह हो मुनाजात, वो मसलक मर्दान खुदागाह खुदा मस्त, और ये मजहब मुल्ला ओ जमादात ओ नबातात, ये सिर्फ तस्बीह तू फकत अल्लाहु अल्लाहु अल्लाहु। ये तो दर हकीकत वही शख्स के जो कमर कस चुका हो तन मन धन लगाने के लिए, जब वो तस्बीह करेगा तो कायनात वजद में आएगी। यही दो अशार हैं इकबाल के परवाज है दोनों की इसी एक फजा में, करगस का जहां और है शाही का जहां और, अल्फाज व मानी में तफावत नहीं लेकिन मुल्ला की अजा और मुजाहिद की अजा और, अल्फाज वही। लेकिन जो शख्स इसको अपनी जिंदगी का मकसूद बना ले, इसके लिए हदफ ये है जाना इधर है, हो अल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अला दीन कुल्लिही, इसमें तन मन धन लगाने का अगर एक पुख्ता इरादा कर ले तो अब ये गोया के तौहीद इनफरादी से तौहीद इज्तिमाई तक पेशकदमी कर रहा है। मैं आखिरी बात सिर्फ यह अर्ज करूंगा कि ये तौहीद इज्तिमाई थी कि जो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने अपनी 23 साल जिद्दोजहद के नतीजे में जजीरा नुमाए अरब को जिससे जगमगा दिया। सिर्फ अकीदे की तौहीद नहीं थी, अकीदे में तौहीद, इल्म में तौहीद, नजरिए में तौहीद, फिक्र में तौहीद,
इंफिरादी सतह पर तौहीद और इज्तिमाई सतह पर तौहीद। जाल हक व ज़हक अल्बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका। लेकिन ये जान लीजिए इस तौहीद की तकमील उस वक्त होगी। देखिए एक चीज है यहां से यहां तक की ऊंचाई, एक है इस पूरे हॉल के अंदर इस पूरी ऊंचाई का तसव्वुर करना। जजीरा नुमाए अरब में तकमील हो गई दीन की और तकमील हो गई तौहीद की, लेकिन जजीरा नुमाए अरब में हुई जबकि उसको होना है पूरे कुरे अर्जी पर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत का मकसद बतमामो कमाल उस वक्त पूरा होगा। इसी को इकबाल ने ताबीर किया ना कि वक्त फुर्सत है, कहां काम अभी बाकी है, नूरे तौहीद का इतमाम अभी बाकी है। इसके लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी दी हुई खबर है कयामत से पहले वो वक्त आकर रहेगा। ये तौहीद कामिल बतमाम कमाल पूरे कुरे अर्जी पर कायम होकर रहे। हुजूर ने फरमाया कि कोई घर नहीं रहेगा रूए अर्जी पर ना गारे और ईंटों का बना हुआ और ना कोई ऊंट के बालों के कंबलों के बना हुआ खेमे की सूरत में जिसमें अल्लाह का दीन दाखिल ना हो जाए। वो वक्त आकर रहेगा। लेकिन असल में मेरी और आपकी जो वफादारी है उसका तकाजा क्या है? वो तो आएगा, लेकिन हमारी कंट्रीब्यूशन क्या है? हमने क्या मेहनत की है? हमने उसके लिए तन मन धन कितना लगाया है? हमने उसके लिए कितनी तवानाइयां सर्व की हैं? मेरी और आपकी कामयाबी का दारो मदार इस पर है। आकर तो वो रहेगा, और मैं आज आपको चंद अशआर सुनाना चाहता हूं अपनी इस गुफ्तगु के आखिर में, जो खबर के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी, जिसका जिक्र शाह वलीउल्लाह देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने किया है इज़ालतुल खिफा खिलाफतुल खुलफा में, कि वो वक्त आकर रहेगा। और ये आया है मुबारक का هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله بتمام كمال اس وقت ظهور پذیر ہوگی جبکہ پورے کرہ ارضی پر اللہ کا دین اسی طرح غالب ہو جائے جیسے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنفس نفیس جزیرہ نمائے عرب پر غالب کر دیا تھا۔ تو وہ وقت آ کر رہے گا۔ مجھے کچھ اندازہ ہوتا ہے اسی وقت کی پیشین گوئی کی ہے علامہ اقبال نے۔ یہ اشعار میں آپ کو سنا رہا ہوں بانگے درا کے۔ आसमां होगा सहर के नूर से आईना पोश और जुल्मत रात की सीमा पा हो जाएगी। इस कदर होगी तरन्नुम आफरी बादे बहार निखते खाबीदा गुंचे की नवा हो जाएगी। आ मिलेंगे सीना चाकाने चमन से सीना चाक बज़्मे गुल की हम नफस बादे सबा हो जाएगी। शबनम अफशानी मेरी पैदा करेगी सोजो साज इस चमन की हर कली दर्दाश्ना हो जाएगी। फिर दिलों को याद आ जाएगा पैगाम सुजूद। यह है वो तौहीद का अमली तकाजा इनफरादी सतह पर। फिर दिलों को याद आ जाएगा पैगाम सुजूद फिर जबी खाके हरम से आशना हो जाएगी। आंख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं मैं वे हैरत हूं कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। शब गुरेजा होगी आखिर जलवाए खुर्शीद से ये चमन मामूर होगा नगमे तौहीद से। वो नगमे तौहीद है वयकून तीनु कुल्लुहु लिल्लाह। जब ये तराना इस कायनात के एक एक जर्रे से अदा हो रहा होगा जबकि ये पूरा इज्तिमाई निज़ाम इंसानी जिंदगी का पूरे कुरे अर्जी पर अल्लाह के दीन के ताबे हो चुका होगा। अब रह गई ये बात कि अगर ये मकसद हम बना लें तो करें क्या और कैसे। ये मेरी कल की गुफ्तगु का मौजू है। जिन हजरात को उससे दिलचस्पी हो वहाँ भी आने की तकलीफ गवारा करें। मैं फारान क्लब का भी ममनून हूँ तहे दिल से कि उन्होंने मुझे ये मौका फराहम किया कि मैं आप हजरात से हम कलाम हो सका। और आप सब हजरात का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने पूरे सब्र और सुकून के साथ मेरी गुफ्तगू को सुना है। अल्लाह ताला इसे मेरे लिए भी मुफीद बनाए, आपके लिए भी मुफीद बनाए। ये सिर्फ एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देने वाली बात ना हो बल्कि इस पर गौर तो करें, सोचें तो सही। ये है वो तौहीद के जिंदा कुव्वत थी जमाने में ये तौहीद कभी और अब क्या है फकत एक मसले इल्म कलाम। अकूल कौली हाजा वस्तफरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात।